On behalf of Al Morid United States, I would like to welcome all of you, as well as our special guests from Al Morid Institute of Islamic Sciences, Mohtaram Javed Ahmed Ghamdi Sahab, as well as Dr. Shehzad Salim Sahab. Although Javed Sahab and Shehzad Sahab kisi taaruf ke mohtaj nahi, lekin phir bhi, I just wanted to say a few words. Javed Sahab has been teaching people how to read the Quran and make Quran the center of our deen's understanding for several decades now. MashaAllah, he is the author of a number of books. Most notable among those are Mizan, which is a complete understanding of the deen of Islam, according to him, as well as recently completed a book named Al-Bayan, which is being published right now in multiple volumes, which provides an easy to understand translation of the Quran with brief commentary. He's also the founder and president of Al Morid Institute. With him is Dr. Shehzad Salim, who is a research fellow at Al Morid Institute, as well as he completed his PhD in the history of the Quran from University of Wales. Shehzad Sahab is the editor of Renaissance Magazine, which is a research journal published by Al Morid Institute. He's also author of several books, including a very popular book named Common Misconceptions About Islam, which I think we can all benefit from. And along with Shehzad Sahab, we have on the stage Dr. Amir Abdullah. Amir Sahab looks after the administrative part of Al Morid, and he's the head of Global Dawah Initiative. They're all visiting us. So please welcome our guests. Thank you. Let me also mention that the sponsor of this event is Pakistan League of USA. We are very appreciative of the fact that they have sponsored the event. And I would like to invite Mr. Ajmal Chaudhry to come and speak a few words, and then we will start the program. Thank you. خواتین حضرات السلام علیکم یہ پاکستان لیگ آف یو ایس اے کے لیے ایک بہت بڑے اعزاز کی بات ہے ہمارے لیے ایک آنر کی بات ہے کہ ہم نے یہ شرف حاصل ہو رہا ہے کہ جناب جاوید احمد غامدی صاحب کو ہم ہوسٹ کر رہے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایونٹ ایسے لوگوں کے لیے ہے جو یعنی ایک بہتر تناظر میں مذہب کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اس سے بہتر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پوڈیم ہو سکتا ہے یا ہو سکتا تھا تو جناب جاوید احمد غامدی صاحب کو میں ویلکم کہوں گا اور ان کے مہمان جو ہیں ان کو بھی تھینک یو ویری مچ فار بینگ ہیئر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس اینڈ تھینک یو ویری مچ فار انلائٹنگ اس ریلیسلیسلی اسپیکنگ اور ایک ہمارے جو پاکستان لیگ آف یو ایس اے کے جو تاج اکبر صاحب ہمارے وائس پریزیڈنٹ ہیں تشریف رکھتے ہیں تعاون کے لیے اپنے دوستوں کا اپنے احباب کا اپنے پاکستان لیگ آف یو ایس اے کے ڈائریکٹر حضرات اور ایگزیکٹو بورڈ کے جو ممبر یہاں پہ تشریف فرمایا ان کا بہت بہت شکر ایکچولی پاکستان لیگ آف یو ایس اے وی ڈو لاٹ آف چیریٹیبل ورک وی ڈو لاٹ آف جو ہے نا جی کلچرل ایونٹس ابھی جناب محمود رحمان شاہ اپنے محمود شامی صاحب جو ہے مجیب رحمان شامی صاحب تشریف لا رہے ہیں پاکستان سے تو ہم ہر سال کاروان علم فاؤنڈیشن کو سپانسر کرتے ہیں لاسٹ ایئر وی ریز لائک $80,000 اور پچھلے 9 سال سے یہ ہم کر رہے ہیں جو ہینڈی کیپ بچوں کو ایجوکیشن کے لیے جو ہے نا جی وہ فنڈس پرووائڈ کرتے ہیں اور غریب بچوں کے انتہائی غریب بچے جو بالکل لیکن ہائر ایجوکیشن کے لیے صرف میٹرک یا ایف اے کی تعلیم دلوانے کے لیے نہیں بلکہ دے اسپانسر دیم فار ہائر ایجوکیشن لاٹ آف دوز کڈز آر بیکمنگ ڈاکٹر دا انجینئر پھر علم و ادب فاؤنڈیشن ہے جس کو ہم 6 ماہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں 6 ماہ کے بعد ان کو سپورٹ کرتے ہیں علم و ادب فاؤنڈیشن کیا کرتی ہے کہ پاکستان میں رن ڈاؤن سکول جو ہیں گورنمنٹ اونڈ رن ڈاؤن سکول ٹوٹلی جن میں نہ پنکھے ہیں نہ فرنیچر ہے نہ جن میں چھتیں ہیں
उनको हम रिपेयर करते हैं, उनको जो है जी बच्ची हैं हमारी बेटियाँ जो फर्श पे बैठती हैं उनके लिए हम ये जो है ना प्रोवाइड करते हैं, फंड रेजिंग करते हैं उनके लिए, तो उसमें। और दूसरा ये कि यहाँ पे किसी पाकिस्तानी अमेरिकन को किसी किस्म की हेल्प की ज़रूरत हो, हमारे नंबर है 718-PAKISTAN 908-PAKISTAN 24/7 यू कैन कॉल अस। समबडी इज़ फेसिंग एविक्शन, किसी को किसी भी मसाइल में, इवन इमिग्रेशन के मामलों में अगर आपको हेल्प की ज़रूरत हो तो प्लीज़ गेट इन टच विद अस। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। विदाउट फर्दर डू आई वुड आस्क शहजाद साहब टू स्टार्ट द प्रोग्राम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आप सबको खुशामदीद। वी विल स्टार्ट ऑफ विद सम वेरी बेसिक क्वेश्चंस रिगार्डिंग रिलीजन। जो बुनियादी सवाल आज पैदा होते हैं, इनमें से एक बड़ा बुनियादी सवाल ये है कि मज़हब का आखिर मकसद क्या है। उसकी वजह यह है कि हम जब मज़हब इस्लाम की बात करते हैं, हमें मालूम है कि इसके बारे में मुख्तलिफ नुक्ता नज़र पाए जाते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि दीन इस्लाम का मकसद ये है कि हम खुदा की मार्फत हासिल करें। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि हमें दीन पर खुदा की हुकूमत को कायम करना, ये हमारे दीन का मकसद है। और कुछ और लोग ये कहते हैं कि दीन का मकसद तज़किया है, कर्ज़ और भी इस तरह की चीज़ें हैं जो हमारे यहाँ पाई जाती हैं। तो गामदी साहब से पहला सवाल हम ये करेंगे कि जिस दीन को हम मानते हैं, जिस दीन से हम पहचाने जाते हैं, उसका मकसद क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिल अमीन फाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खातीन हज़रात, मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप इस तालिब इल्म की मारूज़ात सुनने के लिए तशरीफ़ लाए। दीन का मकसद क्या है? क़ुरान मजीद से और अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की तालीमात से ये मालूम होता है कि अल्लाह ताला ने यह फ़ैसला किया कि वो एक ऐसी मखलूक बनाए जिसको वो अबदी ज़िंदगी देगा। यानी खुदा अज़ल से है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा। तो एक ऐसी मखलूक जो उसकी सिफात का परतव अपने ऊपर रखती हो और उसके साथ अबदियत में शामिल हो जाए हमेशा हमेशा के लिए। इस मखलूक को पैदा करने के लिए अल्लाह ताला ने इंसान का इंतखाब किया और इंसान का इंतखाब करके पहले उसको इस ज़मीन पर आबाद किया कि वो गैब में रहते हुए अपने परवरदिगार को पहचाने और उस दुनिया में दाखिल होने की तैयारी करें। इसके लिए कुरान मजीद से ये मालूम होता है कि दो चीज़ों को जहानों के परवरदिगार ने पैदाइश के साथ ही हमारे अंदर रख दिया, एक अपनी ज़ात का शऊर और दूसरे अख़लाक़ी एहसास, यानी बुराई और भलाई का एहसास। ये एहसास के सच एक अच्छी चीज़ है और झूठ एक बुरी चीज़ है, दयानत एक आला कदर है और बददयानती एक काबिले इज्तनाब चीज़ है। इसको कुरान मजीद ने दो मकामात पर बयान भी किया है। सूरह आराफ़ में ये बताया है कि इंसान की पैदाइश से पहले ही हमने ये शऊर और एहसास उसको दे दिया था कि तुम्हारा एक परवरदिगार है। चुनाचे इस दुनिया में भेजने से पहले जब हमने उससे पूछा कि क्या तुम परवरदिगार को पहचानते हो, तो उसने कहा कि भला इसमें कोई शक नहीं है, और फिर इस चीज़ की याद उसके दिमाग से महव करके हमने इस दुनिया में उसको भेज दिया। लेकिन ये उसके अंदर मौजूद है और जैसे ही वो दुनिया में शऊर की आँख खोलता है, दुनिया को देखता है, अपने आप को देखता है, कायनात को देखता है, तो इस नतीजे तक पहुंच जाता है कि ये कायनात एक खालिक की मखलूक है, ये बनाई गई है और इसके पीछे कोई गैर मामूली ज़हन कार फरमा है। ऐसा ही मामला अखलाकी एहसास का है। इंसान जब दुनिया में आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठता है तो उसके साथ जिस तरह बहुत सी चीज़ें उसके अंदर पैदा हो जाती हैं या नमूदार हो जाती हैं, जिनमें से एक अहम तरीन चीज़ जिन्स का एहसास है या जमालियात का एहसास है, बिल्कुल उसी तरीके से अखलाकी एहसास भी नमूदार हो जाता है और वो यूनिवर्सल एथिक्स वजूद में आ जाती है जिसको हम इंसानियत का एक बड़ा शरफ़ कहते हैं।
ये एहतमाम करके अल्लाह ताला ने इस ज़मीन पर इंसान को भेज दिया है। अब जाहिर है कि ये चीज़ एक अहम सवाल को पैदा कर देती है, और वो सवाल ये है कि मौत क्या चीज़ है? क्या मौत पर ज़िंदगी ख़त्म हो रही है? ये कारखाना ऐसा ही था कि हम वजूद में आए, परवान चढ़े, अरिस्तु अफलातून बने, शबाब की उम्र को पहुँचे, कुछ ज़माना पूरी कुव्वत और ताकत के साथ गुजारे, फिर बुढ़ापे की दहलीज़ पर कदम रखे, और अक्सर व बेशतर जो कुरान ने कहा है ले कैला यालम मिन बादे इल्मिन शया, सब कुछ भुला कर दुनिया से रुखसत हो जाए और मिट्टी में मिल जाए, क्या यही मौत इसी चीज़ का नाम है? तो अम्बिया अलैहिस्सलाम ने आकर ये बताया कि ये नहीं है, अल्लाह ताला ने ये दुनिया अबस नहीं बनाई, बेकार नहीं बनाई, बेफ़ायदा नहीं बनाई, बेहासिल नहीं बनाई, ये अगर मौत पर ख़त्म हो जाए तो फिर तो इंसान के शऊर और एहसास में और इस दुनिया में कोई मुताबिकत पैदा ही नहीं की जा सकती। इस वजह से ये बात अच्छी तरह समझ लो, अल्लाह के रसूलों ने आकर बताया, अल्लाह के नबियों ने आकर बताया कि मौत पर ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो रही, इसके बाद ज़िंदगी शुरू हो रही है, और वो ज़िंदगी अबदी होगी। उसमें इस ज़िंदगी की सब कमियाँ, कमज़ोरियाँ, ज़ौफ़ जो इम्तहान के लिए रखे गए हैं ख़त्म हो जाएंगे। उसमें ना कोई बीमारी आएगी, ना कोई तकलीफ़ इंसान को छुएगी। उसमें वो अपने आगे की मनाजिल के लिए जो रास्ता उसका परवरदिगार दिखाएगा उस पर बग़ैर किसी तरद्दुद के बढ़ता चला जाएगा। ये जो मौत का मसला है, दीन इस मसले को एड्रेस करता है। यानी जिस तरीके से आप कहते हैं कि तिब का इल्म हमारी सेहत के मसले को एड्रेस करता है, कि आप कहते हैं कि इंजीनियरिंग का इल्म हमारे तामीरात के मसले को एड्रेस करता है, या दूसरे उलूम अपना अपना कोई मैदान, कोई दायरा रखते हैं जिसको वो मौजू बनाते हैं। मज़हब का मौजू बुनियादी तौर पर ये, यानी वो हमारी मौत के मसले को एड्रेस करता है और हमें ये बताता है कि ज़िंदगी मौत पर ख़त्म नहीं हो रही, इसके बाद हकीकत में शुरू हो रही है। लिहाजा अम्बिया अलैहिस्सलाम इंसान को ये बताने के लिए आए हैं कि उस आने वाली ज़िंदगी में कामयाबी के लिए तुम्हें क्या करना है। एक लफ्ज में नबियों की बेसब का मकसद ये है, और यही दीन का मकसद, यानी वो जो दीन देते हैं वो ये बताने के लिए आकर देते हैं कि इंसान को खबरदार कर दिया जाए कि वो मौत के पास जिस ज़िंदगी में दाखिल होने वाला है वो ज़िंदगी क्या है, उस ज़िंदगी में कामयाबी के लिए उसे यहाँ दुनिया में क्या करना है। दुनिया में जो कुछ इंसान को करना है उसका ये जवाब बिल्कुल सही है। कुरान मजीद ने इसी जवाब को बयान किया है कि वो इंसान का तज़किया है, ये कुरान मजीद का एक लफ्ज़ है, इसका मतलब है प्योरीफाई करना। यानी इंसान को बनाया इस तरीके से गया है कि वो बहुत सी आलूदगियों में मुबतला हो जाता है, अपने आप को पाकीज़ा बनाना, प्योरीफाई करना, ये किस किस एतबार से है इसका भी कुरान ने तफसील के साथ जवाब दिया है। इसलिए कि उसके भेजने का मकसद यही है, ये बताया है कि खुदा को जन्नत में दाखिल करने के लिए, जन्नत के लिए इंतखाब करने के लिए जो पाकीज़गी मतलूब है, जो तज़किया मतलूब है, वो बदन का तज़किया भी है, वो खाने पीने का तज़किया भी है, वो अखलाक का तज़किया भी है, और वो अपने परवरदिगार के साथ ताल्लुक़ का तज़किया। ये तज़किया, ये पाकीज़गी, ये प्योरीफाई करना, यही दीन का मकसद। चुनांचे कुरान ऐलान करता है कि कद अफलह मन तज़क्का, जिसने पाकीज़गी इख्तियार कर ली उसने अपने लिए फलाह का बंदोबस्त कर लिया। अम्बिया अलैहिस्सलाम की दावत, तबलीग, सब का मकसद ये है कि वो क़यामत में इंसानों के इंतखाब के लिए उनको ये बता दें कि उन्हें अपने आप को इस दुनिया की ज़िंदगी में, मीशत में, माशरत में, कारोबार में, मामलात में, घर में, ख़ानदान में, बाहर, अंदर, हर जगह पाकीज़ा बनाना है, आला तरीन अखलाक का नमूना बना के अपने आप को रखना। इसी चीज़ को रिसालत मआद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यार किया कि बुइस्तो लिउतम में मैं मकार मल अखलाक, मैं तो इसी लिए भेजा गया हूँ कि मैं आला अखलाक को उनके कमाल तक पहुँचा। तो
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी इसका नमूना थे, तमाम अंबिया ऐसे ही थे और यही उनका मैसेज है और यही उनका मकसद है कि हम अपनी ज़िंदगी के तमाम मामलात में आलूदगी को ख़त्म कर दें और अपने आप को पाकीज़ा बनाकर रखें। और ये पाकीज़गी सिर्फ एक दायरे में मकसूद नहीं है बल्कि ज़िंदगी के हर मामले में मकसूद है। सियासत कर रहे हो तब भी मकसूद है, माशी मामला अंजाम दे रहे हो तब भी मकसूद है, घर और ख़ानदान में गुजर बसर कर रहे हो तब भी मतलूब है। हर जगह पाकीज़ा ज़िंदगी और ये पाकीज़गी जैसे मैंने आप जर्ज किया कि कई पहलुओं से इस पाकीज़गी या इस तस्किये को अरबी ज़ुबान में इस पाकीज़गी को तस्किया कहा जाता है। अम्बिया अलैहिस्सलाम ने अपने दीन का मकसद कहा। हमी साहब एक सवाल ही पैदा होता है कि एक मुसलमान की बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज दीन के हवाले से बुनियादी जिम्मेदारी है वो क्या है, और इसमें एक फर्दर डायमेंशन ये ऐड करते हैं कि मिसाल के तौर पर हम मगरब में आते हैं वेस्ट में रहते हैं तो क्या इन जिम्मेदारियों में इजाफा हो जाता है, और इसी तरीके से क्या इनमें से कुछ जिम्मेदारियाँ ऐसी हैं हमेशा रहती हैं और कुछ वक्ती तौर पर होती हैं, तो ज़रा मुख्तसरन इस पर रोशनी डालिएगा कि हम मुसलमानों की जिम्मेदारियों की नौीयत क्या है जगह के लिहाज से भी और नौीयत के लिहाज से। ये जो मैंने दीन का मकसद आपके सामने बयान किया है यानी तस किया अपने आप को पाकीज़ा बनाना, इस मकसद को सामने रख कर कुरान मजीद ने ईमान के कुछ तकाजे बयान किए। यानी जब हम अम्बिया अलैहिस्सलाम की ये बात तस्लीम कि हमें अपने आप को पाकीज़ा बनाना है और अम्बिया अलैहिस्सलाम को खुदा के सफ़ीर की हैसियत से मान लेते हैं तो ईमान पैदा हो जाता है। मतलब ये है कि हमने इस दुनिया की ज़िंदगी के बारे में कोई बात फलसफियों ने कही, कोई सूफियों ने कही, कोई हुकमा ने कही, कोई किसी और ने कही, लेकिन हमने पैगंबरों की बात को इल्म और अकल की बुनियाद पर सोच समझ कर तस्लीम कर लिया तो ईमान की इब्तदा हो। ये ईमान जो तकाजे करता है वो कुरान मजीद ने बयान किया। पहला तकाजा अच्छे अमल का तकाजा है और बुनियादी तकाजा है, यानी सिर्फ इतनी बात नहीं है कि हमने इस हकीकत का एतराफ़ कर लिया कि इस कायनात का एक खालिक है और ये मान लिया कि एक दिन उसके सामने जवाबदेह होना है, इसके साथ हमको इस तकाजे के मुताबिक अच्छा अमल भी करना है। कुरान मजीद अपनी इस्तलाह में इसको अमल सालेह कहता है। ये अमल सालेह वही चीज़ है पाकीज़ा अमल, यानी जो काम भी आप करें जिस तरह के मैंने अभी अर्ज़ किया कि ज़िंदगी के किसी शोबे में जो रवैया इख्तियार करें, जो तर्ज अमल इख्तियार करें, जो कुछ भी इंसान से सादिर हो वो साले होना चाहिए, पाकीज़ा होना चाहिए, सही होना चाहिए। और अल्लाह ताला ये कहते हैं कि इसका बुनियादी शऊर मैंने हर इंसान को दे दिया, यानी हमें ये मालूम है कि हमने सच बोलना है, हमने लोगों को धोखा नहीं देना, उनके साथ फरेब नहीं करना, लोगों के हकूक तलफ नहीं करने, किसी की जान माल आबरू के ख़िलाफ़ ज़्यादती नहीं करनी, बदकारी का इर्तकाब नहीं करना, अच्छा अमल। तो जब हम ईमान ले आते हैं तो उसका सबसे पहला सबसे बुनियादी तकाजा अच्छा अमल है, अमल साले। दूसरी चीज़ ये है कि हमें अपने गिर्दोपेश में, गिर्दोपेश का मतलब ये है कि इंसान का एक माहौल होता है, इंसान को पैदा ही इस तरह से किया गया है कि वो जब शऊर की आँख खोलता है तो उसके कुछ करीबी अज़्ज़ा अक़रबा होते हैं, माँ बाप हैं, रिश्तेदार हैं, ताल्लुक़ वाले हैं, दोस्त अहबाब हैं, कहीं काम करता है तो वहाँ कुछ लोगों से ताल्लुक़ पैदा हो जाता है। इसी तरीके से ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहल में लोगों के साथ उसको वास्ता पड़ता है क्योंकि वो बुनियादी तौर पर एक माशरती हैवान है। तो इस सारे अमल में उसका एक माहौल वजूद में आता है, हर इंसान का एक ज़ाती माहौल है। उस माहौल के बारे में अल्लाह ताला की तरफ से ये हिदायत की गई है और इसे ईमान के तकाजे के तौर पर बयान किया गया है कि वो उस माहौल में ये देखे कि आला अखलाक, यूनिवर्सल अखलाकियात, वो चीज़ें जिनको कुरान मारूफ कहता है, सारी इंसानियत जिनको अच्छाई और भलाई की बातें कहती हैं, अगर किसी इंसान के अंदर वो चीज़ नहीं पाई जाती तो वो अच्छे तरीके से हिकमत से उसको तवज्जो दिलाए, यानी वो सच्चाई का और दयानत का मुबल्लिग बनकर रहे अपने गिर्दोपेश के माहौल में। कोई ईरान तुरान में जाने का अल्लाह ताला ने हमको पाबंद नहीं किया, लेकिन जो हमारा माहौल है उससे हम बेताल्लुक़ ना रहें। कुरान इसको अमर बिल मारूफ कहता है, यानी अपने गिर्दोपेश के माहौल में हम भलाई की तलकीन लोगों को करते रहे, और अगर वो चीज़ जो सारी दुनिया के नज़दीक बुराई समझी जाती है
यानी किसी को कम तोलते हुए देख रहे हैं, किसी को रिश्वत लेते हुए देख रहे हैं, किसी आदमी को मिलावट करते हुए देख रहे हैं, यानी वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड चीज़ें जिनके बारे में किसी बहस की गुंजाइश नहीं है, उनमें अगर कोई बुराई महसूस करे तो उसकी तरफ उसको तवज्जो दिलाते रहें। तो ये दूसरा तकाजा है ईमान का, यानी कोई मुसलमान मुसलमान की हैसियत से अपने गिर्दो पेश के माहौल से बेगाना होकर नहीं रह सकता। उसका दीन उसको पाबंद करता है, वो आप पाकिस्तान में हों, वो आप सऊदी अरब में हों, वो आप अमेरिका में हों, बरतानिया में हों, यूनिवर्सल अखलाकियात चूँकि यूनिवर्सल ज़ुबान रखती हैं, यानी उनके लिए सिर्फ इतनी तब्दीली होती है कि आप एक ज़ुबान के लफ्ज़ को दूसरे से तब्दील कर देते हैं, वरना सारी इंसानियत उन चीज़ों को मानती है। तो उनके बारे में हसास रहें। हम इस उसूल पर ज़िंदगी बसर नहीं कर सकते एक मुसलमान की हैसियत से कि तुझको पराई क्या पड़ी अपनी नबेड़ तू। हमें पाबंद कर दिया गया है कि हम अपने माहौल में सच्चाई के और हक़ के नसीहत करने वाले बनकर रहें। चुनाचे इसी चीज़ को एक बहुत छोटी सी सूरा सूरा असर में कुरान ने समेट दिया है। कुरैश मक्का को ख़िताब करके कहा है कि तुम लोग बड़े खसारे में पड़ने वाले हो, अगर इससे बचना चाहते हो तो इसके लिए इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिलहक़ व तवासौ बिसब्र। तो उन हकायक को मानो जो पैगंबर बता रहे हैं, अच्छा अमल करो और एक दूसरे को हक़ की सच्चाई की नसीहत करो और उस पर साबित कदमी की नसीहत करो। इसलिए कि सच्चाई की नसीहत के साथ ये नसीहत भी लाजिम है, ये एक दिन की बात नहीं है, ज़िंदगी के हर मरहले में इस पर साबित कदम रहना होता है। तो ये दूसरा तकाजा है ईमान का। इसके बाद तीन और तकाजे हैं जो हालात के लिहाज से पैदा होते हैं, यानी वो हर वक्त नहीं है। अच्छा अमल तो हर वक्त करना है, सुबह भी करना है, शाम में भी करना है, मईशत में भी करना है, सियासत में भी करना है, यानी हर मौके पर हर लहजे इसकी ज़रूरत है। इसी तरह भलाई की तलकीन का मौका बाप को बेटे के लिए, बेटे को बाप के लिए, माँ को बेटी के लिए, बहन को भाई के लिए हर वक्त मिलता रहता है, दोस्त अहबाब भी मिलते मिलाते रहते हैं। तो इसलिए ये जो तकाजे मैंने पहले बयान किए हैं, ये तो हर वक्त के, हर माहौल के, हर जगह के तकाजे हैं। लेकिन तीन बातें फिर कुरान मजीद हमको बताता है ऐसी हैं कि जो हालात के लिहाज से पैदा होती हैं। उनमें से एक चीज़ ये है कि अगर मुसलमान को किसी मौके के ऊपर सच्चाई की, इंसाफ की गवाही देनी पड़े तो उसका मज़हबी फरीज़ा है कि वो ये गवाही अल्लाह के लिए दे। इसको कुरान मजीद कायम बिलकिस्त होना कहता है, और ये कहता है कि ये गवाही तुम्हें अपने वालदैन के ख़िलाफ़ देनी पड़े, अपने अज़्ज़ा अकरबा के ख़िलाफ़ देनी पड़े, ख़ुद अपनी ज़ात के ख़िलाफ़ देनी पड़े। ईमान का तकाजा ये है कि अगर मौका आ गया है गवाही देने का तो फिर दो, यानी सच और इंसाफ की बात करने का तकाजा पैदा हो गया है। ये ज़ाहिर है कि हर रोज़ नहीं पैदा होता, किसी वक्त पैदा हो जाता है। तो इसको कुरान मजीद ने इनफरादी लिहाज से भी बयान किया और इज्तिमाई लिहाज से, और बड़े ज़ोरदार अल्फाज में बयान किया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीना लिल्लाहि शुहदा बिलकिस्त, यानी इंसाफ पर कायम रहने वाले बनो अल्लाह के लिए उसकी गवाही देते हुए। तो ये चीज़ ईमान का एक ऐसा तकाजा है, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि इनफरादी ज़िंदगी में कुरान ने सूरह निसा में ये कहा कि अपने ख़िलाफ़, वालदैन के ख़िलाफ़, अपने अज़्ज़ा अकरबा के ख़िलाफ़ भी देनी पड़े तो दो, और उसके बाद सूरह मायदा में ये बताया कि ये गवाही तुम्हें अगर अपने दुश्मनों के हक़ में भी देनी पड़े तो दो। ये इरशाद फरमाया कि ला यजरिमन्नकुम शनान कौमिन अला अल्ला तादिलू ए दिलू हुआ अक़रबुल तक़्वा, किसी कौम की दुश्मनी भी तुम्हें इस बात पर आमादा न करे कि तुम इंसाफ की बात कहने का मौका आए तो फिर ये कहो कि मेरे कौमी मफाद का तकाजा ये है कि मैं ये इंसाफ की बात नहीं कहूँगा। वो कहनी है तुम्हें ए दिलू हुआ अक़रबुल तक़्वा, यही अल्लाह ताला का हुक्म है और यही मुसलमान से तकाजा किया गया है। तो ये तकाजा उस वक्त पैदा होता है जब मौका आ जाता है, यानी किसी इंसाफ और सच्चाई की बात कहने का। अगर मैं किसी सच्चाई को जानता हूँ, मैं किसी हकीकत से आगाह हूँ, तो फिर वक्त आने पर मेरे ईमान का तकाजा ये है कि मैं उस पर खड़ा होकर ये कहूँ कि सच्चाई और इंसाफ की बात यही है। ये एक तकाजा है जिस तरह के मैंने अर्ज़ किया हालात के लिहाज से पैदा होता है। दूसरा ये है कि अगर किसी मुसलमान को किसी जगह ऐसी सूरत पेश आ जाए जहां उसको मज़हब के मामले में प्रोसिक्यूशन का सामना हो,
یعنی وہ اپنے مذہب پر آزادانہ عمل نہ کر سکے, اس کو اپنے مذہب کے اظہار سے یا اس پر عمل سے روک دیا جائے. یہ پرسیکیوشن کسی حکومت کی طرف سے بھی ہو سکتی ہے, یہ کسی معاشرے کی طرف سے بھی ہو سکتی ہے. اگر پرسیکیوشن یعنی جبر کا سامنا کرنا پڑ جائے تو یہ فرمایا ہے کہ کوئی اچھی جگہ اگر پھر مل سکے تو آدمی کو اپنے ایمان کے اظہار کے لیے وہ جگہ تلاش کرنی چاہیے, اور اگر اس کا دروازہ کھلا ہو تو اس کی طرف ہجرت کر جانی چاہیے. یہ بھی چیز اس وقت پیدا ہوتی ہے جب ایک اس طرف پرسیکیوشن کا سامنا ہو اور دوسرے کوئی راستہ کھلا ہوا ہو. تو اللہ تعالیٰ پھر یہ کہتے ہیں کہ پھر یہ کسی طرح جائز نہیں ہے کہ آدمی اسی جگہ پڑا رہے اور اس کو اپنے ایمان پر یا اس پر عمل پہ کمپرومائز کرنا پڑے یا اس کو چھپانا پڑے یا اس کو اس کے معاملے میں کوئی اور ایسا رویہ اختیار کرنا پڑے جو ایک مسلمان کے شائن شان نہیں ہے. یہ دوسرا تقاضا ہے جو حالات کے لحاظ سے پیدا ہوتا ہے. حالات پرسیکیوشن کے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ یہ چاہے گا, اس کو سورہ نساء میں بیان کیا ہے کہ جو لوگ اس کے باوجود کہ ان کے لیے ہجرت کی جگہ بھی موجود ہے اور وہ پرسیکیوشن کا سامنا کر رہے ہیں اور وہاں پر اپنے ایمان کا اظہار بھی نہیں کر رہے, پڑے رہیں گے, تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی سخت وعید ہے کہ پھر اللہ ان کا عذر قبول نہیں کرے گا. تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ کا دین جو اس دنیا میں ہے یہ انسانوں کے سپرد کر دیا گیا ہے, یعنی وہ اس دین کی دعوت دیں گے, اس کے فروغ کے لیے کام کریں گے, اس کو دنیا تک پہنچانے کے لیے جدوجہد کریں گے. قرآن اس کو جہاد کبیر کہتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ یہ خدا کا پیغام ہے اور خدا کا یہ پیغام پہنچانے کے لیے کچھ لوگ اٹھتے رہیں. ظاہر ہے ہر آدمی اس کے لیے قومی سطح پر یا عالمی سطح پر نہیں اٹھ سکتا, لیکن جو لوگ بھی اس کے لیے اٹھیں تو اس کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ میرے دین کا کام ہے, اس کی مدد کرو. کوئی آدمی زبان سے مدد کرے گا, کوئی آدمی وقت دے کے مدد کرے گا, کوئی اپنا سرمایہ خرچ کر کے مدد کرے گا. اس کو نصرت کہا جاتا ہے. قرآن مجید نے اس کی جو ترغیب دی ہے تو اس کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, ایمان والو اللہ کے مددگار بن جاؤ. تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی مدد کہتے ہیں, اور اس میں جو کچھ بھی صلاحیتیں قوتیں سرمایہ خرچ کیا جائے اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ مجھے قرض دیا ہے تم نے. اور ظاہر ہے کہ جب خالق کائنات کسی چیز کو قرض قرار دے دے تو اندازہ ہی کیا جا سکتا ہے کہ وہ اس کو کس شان سے واپس کرے گا. تو اس کو ایمان کے تیسرے تقاضے کے طور پر قرآن مجید نے بیان کیا, یعنی جو حالات کے لحاظ سے تقاضے پیدا ہوتے ہیں. ایک مسلمان سے اصلاً اللہ تعالیٰ کا دین یہ چاہتا ہے, یعنی ایمان لانے کے بعد اچھا عمل, اپنے گرد و پیش کے ماحول میں سچائی کی اچھائی کی دعوت, وہ چیزیں جو یونیورسلی بری سمجھی جاتی ہیں ان سے لوگوں کو روکنے کی کوشش تاکہ معاشرے پاکیزگی پر قائم رہیں. ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ جن میں کوئی سچائی یا انصاف کی گواہی دینی پڑے تو قائم بالقسط ہو کر وہ گواہی دینا, اور اگر کہیں پرسیکیوشن کا سامنا ہو اور ہجرت کی جگہ ہو تو اپنے خدا کے لیے اپنے دین کے لیے ہجرت کرنا, اور اگر خدا کے دین کا کوئی کان سمجھ میں آ جائے کہ یہ کام فی الواقع دینی کا ہے تو اس کی مدد کرنا. بس اس کے سوا کوئی اور چیز عام لوگوں سے مطلوب نہیں ہے. یہی تقاضے ہیں اور یہی پورے کے پورے دین کی ذمہ داریاں ہیں جو قرآن نے بیان کر دی ہیں. میں نے اپنی کتاب میزان میں دین حق کے زیر عنوان آخر میں ان کی پوری فہرست بنا کے ان کی تشریح بھی کر دی. خواتین حضرات, اس سے پہلے کہ ہم فور اوپن کریں آپ کے سوالات کو انٹرٹین کریں, غنی صاحب ایک سوال ذہن میں ہی آتا ہے کہ جس ادارے کے آپ سربراہ ہیں المورد فاؤنڈیشن, اس کا کچھ تھوڑا سا مؤثر تعارف بیان کیجیے, اس کے مقاصد کیا ہیں اور کس طرح سے وہ کام کر رہے ہیں؟ اس کا مقصد اس کے نام ہی سے واضح ہے, وہ ریسرچ اور ایجوکیشن کا ایک انسٹیٹیوٹ ہے. یعنی مقصد یہ ہے کہ دین میں اعلیٰ درجے کی تحقیق کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے, اچھے اہل علم کو اس کی فیلوشپ دی جائے تاکہ لوگ دین پر غور بھی کریں, دین پر کام بھی کریں, اعلیٰ درجے کی تحقیق کرنے کا بھی ذوق اپنے اندر پیدا کریں, اور پھر دین کا جو صحیح فکر ہو اس کو لوگوں تک پہنچانے اور لوگوں کو اس کے مطابق ایجوکیٹ کرنے کا بندوبست کیا جائے. تو خارج کے لحاظ سے یہ اصل میں ایجوکیشن کی ایک موومنٹ ہے, لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا. یہ نہ یہ ہنگامہ ہے, نہ یہ احتجاج ہے, نہ یہ سیاست بازی ہے, یہ صرف تعلیم اور تعلیم اور تعلیم ہے. ہر لحاظ سے مذہب کے معاملے میں لوگوں کو ایجوکیٹ کر دیا جائے. تعلیم دنیا کی ہر چیز کے بارے میں چاہیے,
سائنس کی تعلیم بھی مسلمانوں کو حاصل کرنی ہے دوسرے علوم و فنون کو بھی سیکھنا ہے لیکن ہم نے اپنا دائرہ محدود کر لیا ہے اس انسٹیٹیوٹ کے یا اس فاؤنڈیشن کے تحت اور وہ یہ ہے کہ ہم مذہب کے معاملے میں لوگوں کو ایجوکیٹ کر دیں ایجوکیٹ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ محض اپنا نقطہ نظر ان کو بتا دیں اور ایک کنویں سے نکال کر دوسرے کنویں میں ڈال دیں یعنی وہ سمجھ جائیں کہ دین کیا ہے اس کے آرگومنٹ کیا ہیں اگر اس میں کوئی اختلاف ہوا ہے تو اختلاف کے وجوہ کیا ہیں اس میں وہ حقیقی معنی میں پڑھے لکھے بن جائیں ایجوکیٹ ہو جائیں تو یہ ایک لفظ میں اس انسٹیٹیوٹ کا مقصد ہے اور یہ اسی کے لیے کام کرتا ہے جی ہم سوالات کا آغاز کر رہے ہیں جو آپ کی طرف سے موصول ہوئے ہیں پہلا سوال یہ ہے کہ دنیا کو خداوند تعالیٰ نے جیسے بنایا اگر یہ ایسے ہی چل رہی ہے اور غالباً ان کا اشارہ جبر و قدر کے مسئلے کی طرف ہے تو پھر ہم ایک دوسرے کو بلیم کیوں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا کو جیسے بنایا ہے اس کے دو حصے ہیں ایک حصے کو اللہ نے اپنے فیصلے سے نافذ کر دیا ہے اس میں میرے اور آپ کے لیے کوئی اختیار باقی نہیں ہے میں کہاں پیدا ہوں گا میری کیا شکل و صورت ہوگی میری کیا صلاحیتیں ہوں گی مجھے کون سے حالات ملیں گے میں کس ملک کا شہری ہوں گا ان میں میرا کوئی دخل نہیں ہے آپ کا بھی کوئی دخل نہیں ہے یہ خدا کا فیصلہ ہے جو نافذ ہو گیا ہے اس نے جو صورت دینا تھی دے دی ہے اور میرے لیے زندگی کا ایک موقع مقرر کر دیا ہے وہ کسی کے لیے کم ہے کسی کے لیے زیادہ ہے اس زندگی میں جو کچھ مجھے کرنا ہے ظاہر ہے اس میں دو پہلو ہوں گے ایک یہ کہ میرے اندر جو صلاحیتیں دی گئی ہیں پوٹینشلی جو صلاحیتیں مجھے دے کے بھیجا گیا ہے میں ان کو نشو و نما دیتا ہوں ان کی مزید تہذیب کرتا ہوں اور اس طرح دنیا میں ان کے ظہور کے مواقع پیدا کرتا ہوں اس میں خدا نے کوئی پابندی نہیں لگائی آپ اپنی صلاحیتوں کو جہاں تک چاہے لے جائیں جتنا چاہے ان کو پروان چڑھائیں اس کے مطابق دنیا میں جو مقام آپ چاہیں پائیں یعنی اس پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو پابند نہیں کیا بلکہ اس کے لیے راستے کھول دیے ہیں اور اگر وہ ان راستوں کو تلاش کرنے کے لیے نکلتا ہے تو عام طور پر خدا کا قانون اس کا مددگار ہو جاتا ہے وہ ہمت کرتا ہے اپنی صلاحیتوں کا صحیح شعور پیدا کرتا ہے ہمارے ہاں تو عام طور پر اس میں یہ ہوتا ہے کہ خدا نے کس لیے پیدا کیا ہے یہ دیکھنے کی کوئی بہت ضرورت نہیں محسوس کی جاتی اماں طے کرتی ہے کہ بیٹے کو ڈاکٹر بننا ہے یا انجینئر بننا ہے تو ایک انسان کے اندر جو پوٹینشیل ہے صلاحیتیں ہیں ان صلاحیتوں کا صحیح ادراک کرنا ان کو پروان چڑھانے کی جدوجہد کرنا اس میں خدا نے انسان کو اختیار دے دیا یعنی کوئی اس میں مداخلت نہیں ہوتی سوائے اس کے کہ کسی دوسرے کا کوئی مسئلہ ایسا پیش آ جائے جس کی بنیاد پر خدا مداخلت کرے ورنہ عام حالات میں اس میں آزادی ہے انسان کو اس سے نتائج بھی نکلتے ہیں ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں دوسرا دائرہ اخلاقیات کا ہے اخلاقیات کا دائرہ یعنی جس میں ہم اچھائی اور برائی کا فیصلہ کرتے ہیں اور پھر اچھا یا برا راستہ اختیار کرتے ہیں مذہب کا اصل کنسرن اس کے ساتھ ہے اور وہ اس دائرے میں انسان کو یہ پابند کرتا ہے کہ وہ اپنے اختیار کو استعمال کرے اس میں بھی خدا نے کسی انسان میں کوئی ایسی چیز فٹ نہیں کر دی کہ وہ ضرور برائی اختیار کرے گا یا بھلائی اختیار کرے گا بلکہ اس کو اختیار دیا ہے قرآن مجید نے اس کو بہت وضاحت سے بیان کیا ہے اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ میں نے جیسے ہی تم کو پیدا کیا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا تو میں نے الہام کر دیا تمہارے اندر کہ تم چاہو تو نافرمانی کا راستہ اختیار کرو اور چاہو تو خدا ترسی کا راستہ اختیار کرو پھر فرمایا ہدیناہ النجدین دونوں راستے بالکل کھول کر میں نے تمہارے سامنے ان کو ہموار کر دیا ہے تم جس پر چلنا چاہتے ہو چلے ہو یہاں تک کہ کفر اور ایمان کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ من شاء فلیکفر من شاء فلیؤمن یعنی اس دنیا میں چاہے تو جس کا جی چاہے ایمان لائے جس کا جی چاہے کفر اختیار کرے میری طرف سے کوئی اس میں مداخلت نہیں ہوتی یہ دائرہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ ہمارے اختیار کے غلط استعمال پر محاسبہ کرے گا اور صحیح استعمال کا اجر دے گا تو مذہب یا جزا اور سزا اصل میں اخلاقی دائرے سے متعلق ہے اللہ تعالیٰ قیامت میں کھڑے کر کے یہ نہیں پوچھے گا کہ آپ سیاہ رنگ لے کے کیوں پیدا ہوئے تھے اور آپ پاکستان میں کیوں پیدا ہوئے تھے اور امریکہ میں کیوں پیدا ہوئے تھے اس دائرے میں خدا کے فیصلے ہیں وہ نافذ ہو چکے ہیں ایک روایت ہے جی کہ ید اللہ علی الجماع یعنی جماعت پر اللہ کا ہاتھ ایک روایت ہے جی کہ جماعت پر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے اور آرگنائزیشن کے بغیر کوئی میسج افیکٹو نہیں ہوتا مسلمانوں کو آج کے دور میں کیسے آرگنائز ہونا چاہیے اسٹیٹ کے لیول پہ یا کسی اور لیول پہ الجماع کا لفظ عربی زبان میں
मुसलमानों के नज़्म इज्तिमाई के लिए इस्तेमाल होता है, यानी जब कोई माशरा अपने अंदर एक इज्तिमाई नज़्म पैदा करके एक रियासत, एक स्टेट, एक हकूमत की शक्ल इख्तियार करता है तो उसको अरबी ज़ुबान में अलजमा कहते हैं। ये लफ्ज़ चूँकि उर्दू में भी इस्तेमाल होता है जमात पार्टी के मानी में, तो इसलिए लोग इसको कन्फ्यूज़ करते हैं। अरबी में पार्टी के लिए हिज्ब का लफ्ज़ है या और कुछ अल्फाज हैं, लेकिन अलजमा का लफ्ज़ ये पार्टी के लिए इस्तेमाल नहीं होता या मेरी और आपकी किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए इस्तेमाल नहीं होता, ये लोगों के इज्तमाही नज़म के लिए इस्तेमाल होता है। तो इसका असल इस्तेमाल स्टेट के लिए है। इसमें रसूलुल्लाह सल्लम ने हमको पाबंद किया है और कुरान की रोशनी में पाबंद किया है कि कोई शख्स भी जो नज़म इज्तमाही कायम कर दिया जाए, स्टेट का जो निज़ाम कायम कर दिया जाए, ये समझ लीजिए स्टेट और गवर्नमेंट दो अलग अलग चीज़ें हैं, स्टेट का जो नज़म कायम कर दिया जाए, कोई मुसलमान उसमें कोई इंतशार पैदा करने की कोशिश ना करें। और ये फरमाया है कि जो आदमी स्टेट के नज़म को तोड़ता है वो हकीकत में लोगों को खुदा के साए से महरूम करता है, क्योंकि उसके बाद फिर अनारकी होगी और अनारकी के नतीजे में जाने माल आबरू सब ख़तरे में आ जाएंगे। तो इसलिए ये फरमाया कि जो आदमी सुल्तान से या स्टेट से या मुसलमानों के इज्तमाही नज़म से बगावत का इरतकाब करे, माता मीतन जाहिलिया, वो अपने आप को जाहिलियत की मौत के हवाले कर देता है। तो ये यदुल्लाह अलजमा भी इसी मानी में कहा है कि अल्लाह ताला भी फिर जिस वक्त एक नज़म कायम हो जाता है स्टेट का तो अपना हाथ उस पर रख देते हैं ताकि लोगों को अमन नसीब हो, उनको प्रोटेक्शन मिले और वो खुदा के कानून के मुताबिक आगे बढ़ सकें। तो ये बात है जो कही गई है, इसका कोई ताल्लुक हमारी पार्टियों ऑर्गेनाइजेशंस से नहीं है। ये अल्लाह ताला का एक गैर मामूली फरमान है और इसमें हमें ताकीद की गई है कि हम अपने इज्तिमाई नज़म को कभी ख़राब ना करें। गवर्नमेंट आती है जाती है, उससे इख्तलाफ करें, इसको वोट दें उसको वोट दें, ये अलग बात है, लेकिन स्टेट को, नज़म को, ये चूँकि हिफाजत करता है लोगों की, इसको कभी चैलेंज नहीं होना चाहिए। सवाल ये है जी कि एक इमाम को मानने की क्या शरी हैसियत है और ये कब शुरू हुआ, और अगर हम किसी इमाम को ना माने तो? मुसलमानों के लिए एक ही इमाम है, किसी दूसरे इमाम को मानने का कोई सवाल ही नहीं है, और वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये इमामत आखिरी दर्जे में आप पर ख़त्म हो गई, आपके बाद अब ना आसमान से कोई वही आनी है, ना किसी की यह हैसियत है कि उससे इख्तलाफ़ ना किया जा सके। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को अपना आखिरी इमाम मानने ही का नाम इस्लाम लाना है, तो ये हमने मान लिया। इसके बाद जिस तरह खुदा का कोई शरीक नहीं हो सकता, हुजूर की इमामत में भी कोई शरीक नहीं हो सकता, बाकी जितने भी उलमा हैं या आइम्मा हैं, ये सब के सब हम सब के लिए काबिले एहतराम हैं। हम इनकी कोई राय होगी उसको सुनेंगे, उस पर गौर करेंगे और जो बात ज़्यादा माकूल नज़र आएगी उसको कबूल कर लेंगे। इनमें से किसी की ना हमें तकलीद का पाबंद किया गया है, ना किसी को ये दर्जा दिया गया है कि हम उससे इख्तलाफ़ की जसारत ना करें। इन सब को हमारा इमाम होके रहना है, यानी सब के सब उलमा, ख़्वाह वो इमाम शाफ़ई हैं या इमाम अहमद बिन हम्बल हैं या इमाम गज़ाली हैं या शाह वलीउल्लाह हैं, कोई बड़े से बड़ा माजी का आलिम हो, आज का आलिम हो, वो सब के सब असल में अपनी तहकीक पेश कर रहे हैं और इंसानी तहकीक में गलती भी होती है। तो हर आलिम को दूसरे लोगों को ये कहना चाहिए जिनसे वो मुखातब होता है कि मेरी बात भी सुन लो और दूसरों की बात भी सुनो, और उसके बाद अपनी अक़ल को इस्तेमाल करके जो ज़्यादा मुदल्लल चीज़ है, जो ज़्यादा सही बात तुमको नज़र आती है, उस पर अमल करो, इसलिए कि तुम अपने ही फ़ैसले के लिए खुदा के यहाँ जवाब दे हो। तो किसी एक इमाम यानी रसूलुल्लाह के बाद किसी एक इमाम या किसी एक आलिम के साथ अपने आप को इस तरह वाबस्ता कर लेना कि उसकी बात सही हो या गलत हर हाल में मानी जाएगी, ये मेरे नज़दीक हुर्मत के दर्जे की चीज़ है, इसका की कोई गुंजाइश नहीं है। सब उलमा हमारे उलमा हैं, हम सब की इज्जत करते हैं, सब का एहतराम करते हैं, आज के हों या माजी के हों, लेकिन किसी को भी पैगंबर नहीं समझते। हर एक की बात पर गौर करेंगे, जो बात समझ में आएगी कबूल कर लेंगे, जो समझ में नहीं आएगी माजरत करके अपनी राय पर अमल करेंगे। जी एक सवाल ये है कि आपने अपने किसी प्रीवियस लेक्चर में ये बताया है कि हम एक साल के अंदर बुनियादी दीनी तालीम कहीं हासिल कर सकते हैं, तो ये पूछते हैं कि ये इसके बारे में कुछ तफसील से बताइए कि ये जो एक साल का कोई सिलेबस है जिसको हम तैयार करके या पढ़ के बेसिक दीनी तालीम हासिल कर सकते हैं, और अगर ये है
तो अमेरिका में ये कहाँ हम इसको हासिल कर सकते हैं? मैंने ये नहीं कहा था कि आप फलां जगह ये हासिल कर सकते हैं, मैंने ये कहा था कि हर मुसलमान को दीन के मामले में अपने आप को एजुकेट करना चाहिए। यानी जो इस वक्त बीमारी लाहक है मुसलमानों को, वो बुनियादी तौर पर इल्म और अखलाक में पस्ती की बीमारी है। तो इसमें ज़ाहिर है इल्म के बहुत से शोबे हैं, लेकिन हर मुसलमान के लिए जो शोबा लाजिम है वो दीन का शोबा है। जब वो कहता है मैं मुसलमान हूँ, तो उसे अपने दीन के बारे में अपने आप को एजुकेट करना चाहिए। तो इस पर मैंने ये कहा था, जैसे कुरान मजीद ने जब रोज़े फ़र्ज़ किए एक महीने के, तो कहा अय्याम मादूदात, के भाई ये कोई बहुत लंबी इबादत नहीं है, बस थोड़े ही दिन हैं। तो मैंने भी अर्ज़ किया था कि अगर आप ये फैसला कर लें कि आपको दीन में एजुकेट होना है, तो ज़्यादा से ज़्यादा एक साल लगेगा, यानी ये कोई बड़ी मुद्दत नहीं है। आप अपने लिहाज से एक साल बहुत अच्छे तरीके से, मैं ये आम आदमी की बात कर रहा हूँ। देखिए, दीन का कोई आलिम बनना वो एक बिल्कुल अलग चीज़ है, वो हर आदमी ने बनना भी नहीं है, लेकिन हर मुसलमान को दीन में जितना एजुकेट होना चाहिए, वो अगर फैसला कर ले तो वो अपने बाकी कामों को करते हुए एक साल में तकमील कर सकता है। तो ये बात मैंने कही थी। इसके लिए बहुत से लोगों ने एहतमाम किया होगा, और हम भी चूँकि अलमौरिद इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक साइंसेस के तहत एजुकेशन ही का काम कर रहे हैं, तो इसलिए हमारे पेश नज़र भी ये है कि मुख्तलिफ कोर्सेज के साथ लोगों को एजुकेट किया जाए। वो हमने तीन दर्जों में बना दिए हैं, यानी एक इब्तदाई दर्जे का, उसमें आपको दीन का बुनियादी इल्म हासिल हो जाता है और आप एक तरह से बसीरत के साथ समझ जाते हैं कि आपका दीन क्या है। दूसरे दर्जे में आप उसको ज़रा एकेडमिक सतह पर, इल्मी सतह पर समझ लेते हैं, और तीसरे दर्जे में कंपैरेटिव स्टडी करके आप जान लेते हैं कि इख्तलाफात क्या हैं, क्यों हुए हैं, मुख्तलिफ ताबीरें क्या हैं, तो गोया एक तरह से तकमील हो जाती है। इसके लिए अभी तो अलमौरिद यूएस से वजूद में आया है, हम दुआ करते हैं कि यहाँ जगह जगह इसकी एजुकेशन के मराकज़ कायम हो सकें, लेकिन अभी ऐसा कोई मरकज़ मेरे इलम की हद तक कायम नहीं है। जी, मैं इसमें इजाफा कर सकता हूँ कि अगर आप ऑनलाइन एजुकेशन हासिल करना चाहें तो अलमौरिद फाउंडेशन की एक सिस्टर वेबसाइट है studying-islam.org, तो वहाँ पे ये बेसिक कोर्सेज आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे और आप वो दुनिया में कहीं भी बैठे हुए कर सकते हैं। अगला सवाल ये है कि क्या कुरान मजीद के अहकाम अहदीस के बगैर भी समझे जा सकते हैं? कुरान मजीद अपने बारे में ये कहता है कि वो अरबी मुबीन में नाजिल हुआ है, यानी वाज़े अरबी ज़ुबान में, वो किसी चीज़ का मोहताज नहीं है, बाकी सब चीज़ें उसकी मोहताज हैं। वो खुदा की बुरहान है, खुदा की नाजिल करदा मीज़ान है, उसको हकम और सालिस बना के भेजा गया है, वो फैसला करता है कि क्या चीज़ दीन है और क्या नहीं है। वो नाजिल इसलिए किया गया है कि ले यकूमन नास बिल किस्त, ताकि लोग दीन के मामले में बिल्कुल फैसले की जगह पर आ जाए। तो इसलिए हदीसें खुद कुरान की रोशनी में समझी जाएंगी, ना कि कुरान किसी चीज़ का मोहताज है। हदीसें हों, फिका हो, कोई चीज़ हो, वो इसकी मोहताज हैं कि उन्हें कुरान की रोशनी में समझा जाए। जी, एक सवाल है कि डार्विन थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के बारे में, कि क्या ये इस्लाम से रिकंसाइल की जा सकती है, और अगर नहीं की जा सकती तो क्यों नहीं, और अगर की जा सकती है तो कैसे? इसको दो हिस्सों में तकसीम कर लीजिए। एक चीज़ होते हैं साइंसी हकायक, फैक्ट्स, यानी ज़ाहिर है कि साइंस क्या है, वो मादे के कवानीन की तहकीक का इल्म है। वो आज जो कवानीन कार फरमा है उनको भी तहकीक करके देख रही है, और उसके नतीजे में उसके पास ऐसे ज़राए आ जाते हैं कि वो माजी की तारीख भी पढ़ने काबिल हो जाती है, जैसे फॉसिल्स का रिकॉर्ड है और इस तरह की चीज़ें हैं। तो एक चीज़ फैक्ट्स हैं जो अब तक दरियाफ्त हुए हैं, आगे भी होंगे बहुत से, और दूसरी चीज़ ये है कि उन फैक्ट्स की बुनियाद के ऊपर कायनात या ज़िंदगी की तख्लीक के बारे में कोई नज़रिया कायम किया जाए। ये जो नज़रिया कायम करने का अमल है, ये साइंसी हकीकत नहीं बन जाता, ये उन फैक्ट्स की एक्सप्लेनेशन होती है जो कोई एक इंसान पेश करता है। वो डार्विन ने भी एक पेश कर दी, फिर उस पर बहुत तनकीदें होती रही हैं और उसमें बहुत सी तरमीमें और तब्दीलियाँ भी होती रही हैं, कई नए नज़रियात भी अब मैदान में आ चुके हैं। चूँकि पदा डार्विन ने की थी, तो इसलिए नाम उसी का लिया जाता है, वरना इसमें बहुत तब्दीलियाँ आ चुकी। इस मामले में कुरान मजीद से जो मालूम होती है बात, वो मैं आपको बता देता हूँ, उसकी रोशनी में आप ख़ुद फैसला कर लीजिए कि इस नज़रिए का कितना हिस्सा काबिल कबूल है और कितना हिस्सा काबिल कबूल नहीं है। कुरान मजीद इंसान की तख्लीक के बारे में ये बताता है
कि इसमें बिल्कुल वही तरीका इख्तियार किया गया है जो अब इख्तियार किया जाता है। अब क्या तरीका इख्तियार किया जाता है? इस ज़मीन के अज्जा से पैदा होने वाली चीज़ें, कोई सब्ज़ी है, कोई दाल है, कोई गोश्त है, वो हम खाते हैं। एक फैक्ट्री हमारे अंदर लगी हुई है जो उसको प्रोसेस करती है, और फिर हमारे सामने, यानी कहीं माजी में नहीं जाना पड़ता, हमारे सामने उन्हीं चीज़ों के अंदर से खून पैदा कर देती है कशीद करके, और उन्हीं के अंदर से वो कतराए आब और वो बैज़ा पैदा कर देती है जिसके अंदर ज़िंदगी होती है, और फिर उस कतराए आब और ज़िंदगी से, उस बैज़े के मिलाप से उस ज़िंदगी की इब्तिदा हो जाती है, और देखते ही देखते जीता जागता बच्चा वजूद में आता है, माँ के पेट में 9-10 महीने गुजारता है और उसके बाद पैदा हो जाता है। फिर उसके बाद भी ऐसा नहीं होता कि वो पैदा होते ही अरिस्तु अफलातून हो जाता है, बहुत से मराहल से गुजरता है। तो ये सारा प्रोसेस जो इस वक्त आप कह सकते हैं कि 8-10-15 साल में मुकम्मल हो जाता है, यानी एक जवान इंसान वजूद में आ जाता है उस पहले कतरे से लेके जो पैदा होता है, बिल्कुल हमारे सामने होता है। तो ये कंडेंस कर दिया है अल्लाह ने उस प्रोसेस को। वो ये कहते हैं कि ये प्रोसेस उस वक्त जो अब माँ के पेट में होता है, ये इस ज़मीन के पेट में हुआ है, वही प्रोसेस जो अब हो रहा है। और वो ये कहते हैं कि ये कैसे हुआ? बदा खलकल इंसान मिन तीन, हमने जब इंसान को बनाने का फ़ैसला किया, कुरान मजीद कहता है, तो जो समंदरों के किनारे दलदल होती है उसके अंदर हमने इस प्रोसेस की पैदा कर दी। तीन, और तीन लाजिब के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, यानी चिपचिपाती हुई जो दलदल सी बन जाती है उसके अंदर, जैसे हमारे जिस्म में एक प्रोसेस होता है और उस फैक्ट्री से एक बैज़ा बनता है और एक कतरा बनता है, बिल्कुल इसी तरीके से उसमें ये इब्तिदा हो गई। फिर ये फरमाया है कि जैसे जैसे वो इब्तिदाई जरसूमा आगे बढ़ने लग गया तो फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि वो सलसालिन कल फ़खार बन गया, यानी वो मिट्टी जिस, वो दलदल और वो कीचड़, वो जमना शुरू हुआ और उसने एक एग की शक्ल इख्तियार कर ली, जो बिल्कुल जिस तरीके से अंडे के ऊपर एक कशर होता है, कल फ़खार वो बन गया। और फिर बिल्कुल ऐसे ही जिस तरह आप बहुत से जानवरों के अंडे से जीता जागता एक चूज़ा निकल आता है, इसी तरीके से आदम व हव्वा या उस वक्त के इंसान पैदा होना शुरू हो गए। ये पहला मरहला था। इस पहले मरहले में जो लोग पैदा हुए तो कुरान कहता है कि फिर हमने उनके अंदर अपनी नस्ल खुद पैदा करने की सलाहियत रख दी। बदा खलकल इंसान मिन तीन सुम्मा जाला नस्लहु मिन सुलालतिन मिन माइन महीन। अब ये हो सकता है कि वो पहले तरीके के मुताबिक हज़ारों नस्लें पैदा हुई, ये कुरान मजीद ने उसकी तफसील नहीं की, लेकिन वो कहता है कि दूसरे मरहले के बाद भी जो चीज़ वजूद में आई वह एक हैवानी वजूद था इंसान का, उसके अंदर अभी इंसानियत नहीं रखी थी हमने। हमने क्या किया? सुम्मा सव्वा हो, फिर हमने इख्तलात के नतीजे में, हो सकता है उसमें भी हज़ारों साल लगे हों, हमने उसका तस्विया किया, यानी उसको निक सुख से दुरुस्त करके वो चीज़ बना दिया कि अब वो इंसानियत के काबिल हो गया। जब ये हो गया तो फनफखना फीहि मिन रूहिना, फिर हमने उसके अंदर वो इंसानी रूह फोंक दी जिसके नतीजे में उसके अंदर शऊर पैदा हो गया, वो इंसान बन गया। तो कुरान का बयान ये है। अब इस बयान की रोशनी में आप डार्विन के नज़रिए का मुताला कीजिए। कुरान मजीद ने वो कोई कहानी नहीं सुनाई जो आम तौर पर लोग सुनाते हैं कि चार फरिश्ते आए, चार बर्र आज़मों की मिट्टी ली, पुतला बनाया और उसमें कुछ फोंक दिया। कुरान मजीद का बयान ये है, और मेरा एहसास ये है कि अगर इस बयान को वाकयतन लोग गौर से सुने तो ये एक नए नज़रिए की बुनियाद है। जी, एक इंटरेस्टिंग सवाल है कि वादा खिलाफी करना और चीटिंग करना, ये ज़्यादा बड़ा गुनाह है या मैकडॉनल्ड से चिकन खाना? वादा खिलाफी करना दूसरे का हक तलब करना है, और जितने हुकूकुल इबाद के गुनाह हैं वो ज़्यादा बड़े गुनाह होते हैं, ये हमेशा समझ लेना चाहिए। क्योंकि वो गुनाह जो हम अल्लाह के हवाले से करते हैं उनमें मामला भी अल्लाह ताला के साथ है। अल्लाह ताला बहुत रहीम हैं, बहुत शफीक हैं, बंदा माफ़ी मांग लेगा। वो कहते हैं कि जब गुनाह करके मेरे बारगाह में आ जाओगे मैं माफ़ कर दूँगा, ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, और फिर जगह जगह बशारतें देते हैं कि अच्छा फ़लाँ नेकी करोगे माफ़ कर दूँगा, उमरा करोगे माफ़ कर दूँगा, रमज़ान के रोज़े रखोगे माफ़ कर दूँगा, यानी बेशुमार माफ़ी के रास्ते अपने मुतल्लक गुनाहों के निकाल देते हैं। लेकिन इंसानों के बारे में जो गुनाह है,
किसी का हक मार लिया है, किसी की जान माल आबरू के खिलाफ ज्यादती की है, किसी से वादा खिलाफी की है, किसी को धोखा दिया है, ये जो गुनाह है इसमें एक खुदा और उसके साथ वो बंदा शामिल हो जाता है। इस वजह से इनकी माफ़ी तनहा अल्लाह ताला नहीं देते, इसके लिए उस बंदे को भी राज़ी करना नागुज़ीर हो जाता है। और हुजूर ने यह फरमाया है कि क़यामत में भी राज़ी करना पड़ेगा, इसके बगैर आप जन्नत में नहीं जा सकते। जिसके साथ ज़्यादती की है, जिसका प्लाट हथियाया है, जिसका माल खाया है, जिसको कम तोल के दिया है, जिसके दवा में मिलावट करके उसको मारा है, वो सारे के सारे खड़े होंगे और वो आपके साथ मामला करेंगे और खुदा उसमें मुदाखलत नहीं करेगा। और ये फरमाया कि उस मौके के ऊपर आपके पास पैसे वैसे तो होंगे नहीं देने के लिए, तो नेकियां और बुराइयां होंगी, उनका तबादला करेंगे, तो आप इसके लिए तैयार हो जाएं। तो इसलिए वादा खिलाफी और ये जराइम इस लिहाज से बहुत बड़े जराइम बन जाते हैं। सवाल ये जी कि जब मिसयार मैरिज है जो सऊदी अरेबिया में हम आमतौर से सुनते हैं इसका जिक्र, इसकी क्या हकीकत है? और ये भी बताइए कि मुता इससे मुख्तलिफ चीज़ है, उसका क्या मतलब? मुता तो असल में बदकारी को लीगलाइज करने की एक सूरत होती है, इसलिए उसकी तो कोई गुंजाइश नहीं है इस्लाम में। इस्लाम में इज़दवाजी ताल्लुकात या जिन्सी ताल्लुक ये मियाँ और बीवी के माबैन ही हो सकता, इसके सिवा कोई गुंजाइश नहीं है। ये क्यों इतनी बड़ी पाबंदी अल्लाह ताला ने क्यों लगाई है, जबकि इंसान के जबिल्ली तकाजे बाज़ औक़ात बेलगाम हो जाते हैं? इसलिए लगाई है कि खुद इंसान को ख़ानदान के इदारे की ज़रूरत है, और ख़ानदान का इदारा हवा और पानी की तरह इंसान की ज़रूरत है। उसको रिश्ते चाहिए, उसको माँ चाहिए, उसको बाप चाहिए, वो एक नातवां बच्चे की तरह जन्म लेता है। उसको एक आगोश चाहिए जो उसे पालने वाली हो, उसे शफकत चाहिए एक बाप की। तो ये रिश्ते उस वक्त तक वजूद में नहीं आ सकते जब तक कि जिन्सी ताल्लुक को महदूद ना कर दिया जाए मियाँ बीवी के दरमियान। तो इस वजह से इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। अल्लाह ताला के जो कानून कुरान मजीद में बयान हुए हैं उसमें ये बात बड़ी वजाहत के साथ अल्लाह ताला ने खुद वाज़े कर दी है कि इस रिश्ते को कायम रखने के लिए जिन्सी ताल्लुक को मियाँ बीवी के दरमियान ही महदूद रहना है, यही खुदा का हुक्म है। यही वजह है कि जो तीन बड़े जराइम कुरान में बयान हुए हैं उनमें पहला बड़ा जुर्म और सबसे बड़ा जुर्म शिर्क है, दूसरा कत्ल है और तीसरा यही बदकारी है। तो इस वजह से इसके तो करीब भी नहीं जाना चाहिए, ना इसमें अपने आप को धोखा दे के कोई इसकी कानूनी शक्लें निकालने की कोशिश करनी चाहिए। सीधी साफ सदीद बात यह है कि जिन्सी ताल्लुक सिर्फ मियाँ बीवी के दरमियान ही खुदा को गवारा है और कोई गुंजाइश नहीं। ये जो मिसार का निकाह जिसको कहते हैं, तो निकाह के मामले में यानी जब एक मर्द औरत ये फैसला करें कि उनको मियाँ बीवी बन के रहना है, तो उसके लिए एक तो अल्लाह ताला ने तरीका तय कर दिया है, यानी ये बता दिया है कि ये ख़ानदान बनेगा, इस जज्बे के साथ बनेगा कि अब हमने हमेशा इकट्ठे रहना है ताकि औलाद को, बच्चों को माँ बाप हमेशा के लिए फराहम हो सके, घर फराहम हो सके, ये इसी जज्बे के साथ होना चाहिए। इसको एक इदारा समझ के इसका हिस्सा बनना है, यानी ये कोई फ्रेंडशिप को लीगलाइज करने का तरीका नहीं है, बल्कि इदारा समझ के आप एक इदारा कायम करने जा रहे हैं, ख़ानदान का इदारा, इसमें रिश्ते वजूद में आने हैं। चुनाचे अल्लाह ताला ने यह बता दिया है कि इसमें शौहर पर यह ज़िम्मेदारी डाली गई है कि वो तमाम अखराजात के लिए जवाब दे, यानी इसको बराबर नहीं रखा गया बल्कि मर्द को ज़िम्मेदार ठहरा दिया गया। औरत कमाए खाए ये उसका है, लेकिन जब वो बीवी की हैसियत से इस इदारे का हिस्सा बनती है तो ये ज़िम्मेदारी के माशी अखराजात किसने पूरे करने हैं वो शौहर पर डाली गई है, और इस लिहाज से उसको घर का सरबरा बना दिया गया। तो ये अल्लाह ताला का बनाया हुआ तरीका है। अब इसके साथ ही अल्लाह ने भी और अल्लाह के पैगंबर ने भी इस बात की गुंजाइश रखी है कि ये जो हुकूक तय कर दिए हैं एक दूसरे के, कोई एक फरीक अपने किसी हक से आज़ादी के साथ दस्तबरदार हो जाता है। यानी मिसाल के तौर पर औरत ये कहती है कि मैं आपके ऊपर नान नफके की ज़िम्मेदारी नहीं डाल रही, मैं किसी महर का मुतालबा नहीं कर रही। तो इस तरह का कोई भी मामला अगर निकाह के मौके पर शरायत तय करके कर लिया जाए तो उस पर अल्लाह ताला को या अल्लाह के पैगंबर को कोई एतराज़ नहीं है। ताहम ये ज़रूर देखना चाहिए कि आप जो कुछ करने जा रहे हैं उसमें खुद आपको क्या नुकसान पहुंच जाएगा, उसूली बात ये। एक सवाल है जी, सवाल पढ़ते हुए भी बड़े कोफ्त हो रही है लेकिन बहरहाल मैं सवाल पढ़ रहा हूँ। एक सऊदी मुफ्ती ने फतवा दिया है कि भूख की सूरत में बीवी का गोश्त खाया जा सकता है, मालूम नहीं कैसे उन्होंने दिए, आपकी क्या राय? मुफ्ती साहब को उलट के भेज दें कि भूख की सूरत में शौहर का गोश्त भी खाए।
اس طرح کے احمقانہ فتووں پر میں کیا تبصرہ کر سکتا ہوں. 15 شعبان کی کیا افادیت یا کیا اہمیت؟ 15 شعبان کو ہمارے ہاں عام طور پر یہ لوگ خیال کرتے ہیں کہ یہ کوئی بڑی مقدس رات ہے, اور بعض لوگ قرآن مجید کی ایک آیت کو بھی اس سے متعلق کرتے ہیں, لیکن نہ قرآن مجید میں اس کا کوئی ذکر ہے. قرآن مجید میں جس رات کا ذکر ہے وہ لیلۃ القدر ہے, اور قرآن مجید نے اپنے بارے میں بھی یہ کہا ہے کہ وہ اسی رات میں نازل ہونا شروع ہوا. اس رات کے بارے میں قرآن نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑے بڑے فیصلوں کی ایک رات ہے, اور جب وہ رات آتی ہے تو اس میں زمین والوں کے لیے اللہ تعالیٰ بڑے غیر معمولی فیصلے کرتے ہیں. ہر سال آتی ہے, یا 10 سال بعد آتی ہے, یا ہزاروں سال بعد آتی ہے, کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن لیلۃ القدر یا وہ رات ہے کہ جو آئی تھی اور اس رات میں قرآن کا نزول شروع ہوا تھا, یہ بات اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے. اس کو سورہ دخان میں لیلہ مبارکہ بھی کہا گیا کہ بڑی برکتوں والی رات ہے, اور سورہ قدر تو بہت چھوٹی سی سورہ ہے, اس میں یہ کہا ہے کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یعنی 1000 مہینوں سے بھی بہتر رات ہے. تو قرآن مجید میں جو کچھ ہے وہ یہی ہے, حدیثوں میں جو کچھ ہے وہ بھی یہی ہے. سوال کا جواب دینے سے پہلے یہ عرض کروں گا کہ کسی شخص کو یہ حق نہیں ہے کہ لوگوں کے بارے میں جہنمی ہیں اور فلاں اور فلاں قسم کی باتیں کریں. یہ بڑی جسارت ہے, یہ فیصلہ ہمارا پروردگار قیامت میں کرے گا. اس نے بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بتا دیا ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ یہاں تک کہہ دیا ہے کہ میری رحمت کا اگر تقاضا ہوا تو میں شرک کے سوا ہر گناہ کو بخش دوں گا. تو اس وجہ سے وہ لوگ کون ہیں جو یہ جسارت کرتے ہیں کہ لوگوں کی جنت اور جہنم کے فیصلے یہاں سنائیں؟ اس سے ان کو بھی خدا کی پناہ مانگنی چاہیے, اور ہر مسلمان کو متنبہ رہنا چاہیے کہ یہ زبان بولنے کا ہم کو کوئی حق نہیں دیا گیا. ہمارا کام صرف یہ ہے کہ لوگوں کو دین کے معاملے میں ایجوکیٹ کر دیں, یعنی یہ بتا دیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے کیا چاہتا ہے. تو میں نے بہت سی نشستوں میں یہ تفصیل کی ہے, لیکن یہاں بھی ظاہر ہے بہت سے نئے لوگ ہوں گے, تو اس لیے میں وضاحت کر دیتا ہوں کہ قرآن مجید میں جو احکام دیے گئے ہیں وہ آپ خود قرآن میں پڑھ سکتے ہیں. سورہ نور میں بڑی وضاحت سے اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ مردوں اور عورتوں کو جب ایک دوسرے سے ملنا ہو, گھروں میں ملنا ہو, دفتروں میں ملنا ہو, باہر ملنا ہو, جب کبھی میل ملاقات کے موقع پیدا ہوں تو دونوں کو کن آداب کا لحاظ رکھنا چاہیے, کن ایٹیکیٹس کا لحاظ رکھنا چاہیے. یعنی قرآن مجید نے جو بات کہی ہے اس کے لیے صحیح ترین لفظ یہی ہے. کچھ ایٹیکیٹس بتائے گئے ہیں, آداب بتائے گئے ہیں. ان میں پہلی بات یہ بتائی گئی ہے کہ مرد بھی اپنی نگاہوں میں حیا رکھیں, عورتیں بھی اپنی نگاہوں میں حیا رکھیں. اس کو قرآن نے غز بصر کہا ہے, نگاہ میں پستی ہو, تاڑنے والی, خط و خال کا جائزہ لینے والی نگاہیں نہیں ہونی چاہیے. مردوں کو بھی یہی کہا ہے, عورتوں کو بھی یہی کہا ہے. دوسری بات یہ کہی ہے کہ چونکہ جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ہمارے دین میں میاں بیوی کے سوا جنسی تعلقات کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بڑا گناہ قرار دے دیا ہے, تو اس لیے دونوں اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. یعنی ملنے ملانے کا یہ نتیجہ نہیں ہونا چاہیے کہ بات وہاں تک پہنچ جائے. تو اپنا لباس بھی باکرینہ رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی بھی حفاظت کریں. یہ مردوں کو بھی کہا ہے یا عورتوں کو بھی کہا ہے. دو باتیں یہ ہیں. اس کے بعد دو باتیں وہ صرف عورتوں کو کہی ہیں, اور وہ عورتوں ہی کو کہی جا سکتی تھیں. ایک یہ فرمایا ہے کہ عورتوں کا سینہ بھی ان کی شرمگاہ ہوتا ہے, اس لیے اس کو بھی وہ اچھی طرح ڈھانپ کے رکھیں. اور دوسرا یہ فرمایا ہے کہ عورتیں عام حالات میں تو جیسے رہتی ہیں ٹھیک ہے, لیکن بعض اوقات اپنے جبلت کی وجہ سے بہت زیبائش کرتی ہیں, زیورات پہنتی ہیں, بنتی سنورتی ہیں. تو اگر اس طریقے سے زیبائش آرائش کی ہوئی ہے, زیورات پہنے ہوئے ہیں, اور کوئی اس طرح کا معاملہ ہے, تو پھر وہ اپنے محرم اعزا کے سوا باقی ہر شخص سے اپنے پورے جسم کو ڈھانپ کر رکھیں سوائے ہاتھ پاؤں اور چہرے کے. بس یہ آداب. اس سے زائد کوئی بات نہ اللہ نے کہی ہے نہ اللہ کے رسول نے کہی ہے. خواتین حضرات, اب باری ہے ایک ایسے سوال کی جو غامدی صاحب کے نارتھ امریکن ٹور کا غالباً سب سے پاپولر سوال ہے, کیونکہ ہر نشست میں پوچھا جاتا ہے. اور سوال یہ ہے کہ کیا نیل پالش سے وضو ہو جاتا ہے؟ میں نے تو رات بھی کہا تھا کہ اب میرا حال یہ ہو گیا ہے کینیڈا اور امریکہ میں کہ میں انتظار کرتا ہوں کہ یہ آیا کیوں نہیں. نیل پالش جو ہے وہ معلوم ہوتا ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. جی, میں نے اپنی تحقیق عرض کر دی ہے اس معاملے میں, لیکن آج میرا خیال یہ ہے کہ میں اس پہ تھوڑا سا ایجوکیٹ بھی کر دوں آپ کو.
पहले इस बुनियादी बात को समझ लीजिए कि एक वो मामलात होते हैं जिनमें अल्लाह ने या अल्लाह के पैगंबर ने किसी बात को बिल्कुल वाज़े तरीके पर एक हुक्म की सूरत में बयान कर दिया होता है। जैसे अभी मैंने आपको कुरान मजीद की सूरह नूर से कुछ आदाब बताए, यहाँ सिर्फ हमने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात को समझना होता है कि क्या बात कही है, इसमें हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कह सकते, यानी समझना भी होता है समझाना भी होता है। इसमें किसी इंसान का ये हक नहीं है कि वो अपनी तरफ से कोई लाम लगाने की कोशिश करे। मैं अगर आप मुझसे पूछेंगे तो कुरान मजीद की सूरह नूर की आयात आपको समझा दूंगा, इनमें कोई अगर इख्तलाफ़ होगा तो उस इख्तलाफ़ में दलील दे दूंगा। तो ये एक तो ये समझ लीजिए कि अल्लाह और रसूल जब कोई बात कह देते हैं तो वहाँ हमारे राय कायम करने का सवाल नहीं होता, वहाँ बात को समझा जाता है और समझाया जाता है। दूसरा दायरा वो है कि जिसमें कोई आलिम कोई राय कायम करता है, उसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ हिदायत दी हैं। एक तो ये है कि अगर ऐसी कोई ज़रूरत पेश आ जाए, यानी बाज़ों का दीन पर अमल करने में कोई मसला पेश आ जाता है जिसमें हुजूर ने या अल्लाह ताला ने कोई बात सराहत से नहीं कही होती, तो अब हमने इज्तिहाद करना है, इसी को इज्तिहाद कहा जाता है। यानी एक आलिम ने अब अपनी अकल से राय देनी है सोच समझ कर। तो पहली चीज़ तो यह है कि उसमें अकल लाजमन इस्तेमाल करनी चाहिए, जब देनी है अकल से राय तो अकल इस्तेमाल करनी चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि जो दीन के प्रिंसिपल होते हैं, जो मकसद है उसको सामने रखना चाहिए, वो ख़राब नहीं होना किसी शक्ल में। यानी जो असल मकसद है, वज़ू का एक मकसद है, इसी तरह से नमाज का एक मकसद है, मकसद के ख़िलाफ़ नहीं बात हो जानी चाहिए। और तीसरी हिदायत हुजूर ने ये दी है कि यस्सिरू वला तुस्सिरू, यानी जब भी इस तरह का कोई मौका है तो लोगों के लिए आसानी पैदा करो, मुश्किल ना पैदा करो। बशिरू वला तुनफ़िरू, बशारत दो उनको नफ़रतें ना पैदा करो। तो ये कुछ प्रिंसिपल हैं जिनमें यह राय कायम की जाती है। तो नेल पॉलिश के मामले में अगर तो अल्लाह अल्लाह के रसूल ने कोई बात कह दी होती तो फिर तो ना मेरे कुछ कहने की गुंजाइश थी ना किसी और के। इसमें कोई बात कही नहीं गई, अब हमें इज्तिहाद करना है। तो इज्तिहाद इन तीनों चीज़ों को सामने रख के किया जाएगा। तो मैंने अपनी इज्तिहादी राय जगह जगह ये बयान कर दी है कि औरतें वज़ू करके नेल पॉलिश लगा लें, फिर जब तक नेल पॉलिश लगी रहे उसके ऊपर वजू करती रहे। इसमें जी बाज़ लोग सवाल पूछते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने ज़माने में ख़वातीन मेहंदी लगाती थी नाखून पे, तो क्या मेहंदी जब वो लगाती थी उनके ज़माने में तो कोई उस मौके पे इसका कोई नज़ीर नहीं मिलती कि वो कैसे करते थे? नहीं, मेहंदी कभी रसूलुल्लाह सल्लम ने नहीं फरमाया कि मेहंदी उतारनी ज़रूरी है, कभी नहीं फरमाया। तो मेहंदी लगाए हुए भी औरतें वज़ू करती रहती थी। इसी तरीके से नेल पॉलिश में ज़रा चूँकि आप एक लेयर सी चढ़ा देते हैं तो इसलिए बेहतर है कि आप वज़ू करके नेल पॉलिश लगा लें। इसमें कोई जहमत नहीं है, सिर्फ़ ज़रा सा तनब्बो होगा और आप आसानी के साथ अल्लाह के दीन का तकाज़ा यानी वो पाकिजगी का जो तकाज़ा है वो वज़ू करते हुए पूरा हो जाएगा। और आसानी और सहूलत का जो तीसरा उसूल है वो महफूज रहेगा कि आपको बार बार उतारनी नहीं पड़ेगी। तो अगर इसके नतीजे में आपको कोई सहूलत हो गई है तो अल्लाह का शुक्र कीजिए, नहीं मेरा करने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ही का काफ़ी है। किसी गैर इस्लामी मुल्क में मॉर्टगेज जायज़ है? मॉर्टगेज हर मुल्क में जायज़ है, उसके लिए इस्लामी या गैर इस्लामी का सवाल नहीं है। इसमें भी एक उसूल समझ लीजिए, वो उसूल ये है कि अगर आपको रुपया दिया जाए कर्ज के तौर पर तो रुपया फना हो जाता है, यानी रुपए को मैं लेके चाटूंगा नहीं, वो खर्च होगा। इसको कहते हैं कि ये एक कंज्यूमेबल चीज़ है, या मैंने आपसे गंदम उधार ली है तो खा जाऊंगा ना उसको, ये भी कंज्यूमेबल चीज़ है। तो जिस वक्त कोई कर्ज देने वाला रुपए को शय में बदल दे, जैसे कि मकान में तब्दील कर दिया या गाड़ी में तब्दील कर दिया, आप मॉर्टगेज इसी के लिए करते हैं ना, या घरों के लिए होगा, गाड़ी के लिए होगा, मशीनरी के लिए भी हो सकता है। तो जब रुपए को शय में तब्दील कर दिया जाए तो वो रुपया अब कंज्यूमेबल नहीं रहा, वो यूज़ेबल हो गया है, और किसी यूज़ेबल चीज़ में सूद नहीं होता, ये बहुत अच्छी तरह जान लीजिए। उसमें जो जायद लिया जाता है उसका किराया शुमार हो जाता है, और किराया बिल्कुल जायज़ है। तो इसलिए मॉर्टगेज हर लिहाज से बिल्कुल जायज़ है, इत्मीनान से करें और अच्छा सा घर बनाएं। इसको मज़ीद समझ लीजिए, इसलिए कि हमारा दीन बिल्कुल एक अकली दीन है,
ये देखिए, कभी सोचिए थोड़ी देर के लिए कि एक शख्स ने अपना 2 करोड़ रुपए का मकान बनाया और वो आपने आपको किराए पे दे दिया। किराया उसका 50,000 रुपये महीना करार पा गया। उसके साथ उस शख्स ने पेशकश की कि 50,000 रुपये किराया भी देते रहो और 20,000 रुपये की किस्त भी देते रहो, मकान की कीमत तय हो गई है 2 करोड़ रुपये, जब पूरी हो जाएगी मकान तुम्हारा हो जाएगा। मुझे बताइए कि इसमें कोई काबिल एतराज़ चीज़ है? ये अजीम एहसान है। तो इस वजह से बिल्कुल ठीक है। सवाल ये कि क्या जोहर और असर और मगरब और इशा की नमाज बगैर किसी उजर के इकट्ठी पढ़ी जा सकती है? नमाज के लिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बता दिया है कि इन्ना सलात कानत अल मोमिनीना किताबम मौकूता, ये 5 वक्त फ़र्ज की गई है और आम हालात में नमाज 5 वक्त ही पढ़ी जानी चाहिए। अलबत्ता किसी वक्त आपाधापी है, सफ़र की कैफियत है, कोई डॉक्टर है उसको ऑपरेशन करना है, यानी कोई अफरा तफरी और अंदेशे की कैफियत पैदा हो गई है, तो उसमें आप नमाज़ों को जमा कर सकते हैं, जोहर और असर को इकट्ठा कर सकते हैं। यानी जोहर का वक्त हो गया तो असर भी साथ ही पढ़ लीजिए, मगरब और इशा को, मगरब का वक्त हो गया तो इशा भी साथ ही पढ़ लीजिए, इकट्ठा कर सकते हैं। आप इस तरह की आपाधापी की कैफियत में उनको कसर भी कर सकते हैं, यानी 4 रकत वाली नमाज 2 रकत भी पढ़ सकते हैं, छोटी हो जाएगी। ये सहूलत अल्लाह ताला ने दी है। फिर अगर आप सवारी पर हैं और उतरने का मौका नहीं है तो सवारी ही के ऊपर पढ़ सकते हैं, और अगर आप चल रहे हैं पैदल और रुकने का मौका नहीं तो पैदल चलते हुए पढ़ सकते हैं। इसको कुरान ने बयान किया है, फरिजालन और रुकबाना, चाहो तो सवारी के ऊपर ही पढ़ लो इस तरह की सूरत हाल में, और चाहो तो पैदल चलते हुए पढ़ लो। तो ये अल्लाह ताला का कानून है। ये नहीं है कि आपके पास वक्त भी है, मौका भी है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है और आप कहेंगे अच्छा नमाज़ें जमा कर लेते हैं, कसर कर लेते हैं, ऐसा नहीं। जी, इन्होंने सवाल किया है कि मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि आपका बहुत सारा काम अरबी ज़बान की इंटरप्रिटेशन पर बेस्ड है, आप अरबी पर बहुत जोर देते हैं, लेकिन आखिर क्या वजह है कि आपके जो ख्यालात हैं वो बहुत सारे अरब स्कॉलर से भी मुख्तलिफ हैं? ये तो अरब स्कॉलर से पूछना चाहिए क्यों मुख्तलिफ है। मैंने तो देखिए एक तालिब इल्म की हैसियत से कुरान मजीद को पढ़ा है, समझा है, और मैं एक बड़ी रिच ट्रेडिशन अपने पस मंज़र में रखता हूँ। उस ट्रेडिशन की पदा हिंदुस्तान के एक बहुत गैर मामूली शख्स से हुई थी, इमाम हमीदुद्दीन फराई, उसके बाद मेरे जलीलुल कदर उस्ताद मौलाना अमीन हसन इस्लाही उनके शागिर्द थे। तो ये रवायत मुझ तक कमो बेश अब 1 सदी के पस मंज़र के साथ पहुँची है। उसको मैंने आगे बढ़ाया है, उस पर काम किया है और काम करके दलाइल से अपनी बात बयान कर दी है। वो अरबों की समझ में आए, अजमियों की समझ में आए, मेरी जिम्मेदारी इतनी है, वो मैंने अदा कर दी। मैं दलील दे सकता हूँ, लोगों के दिमाग में बात नहीं उतार सकता। जी, इन्होंने सवाल किया है कि क्या ख्वातीन की जो नमाज है वो अपनी हैत में यानी अपने स्ट्रक्चर में मर्दों से फ़र्क है? जैसे मिसाल के तौर पर क्या ये कहा जाता है कि वो अपनी जो बैक्स हैं वो ज़रा ऊँची ना करें, और क्या उनको अपने जो हाथ हैं वो किसी मखसूस जगह पर रखने हैं या ऊँची जगह पर रखने हैं? तो क्या फ़र्क है मर्दों की और ख्वातीन की नमाज के पोस्चर में? जी नहीं, कोई फ़र्क नहीं है। मर्दों की नमाज औरतों की नमाज बिल्कुल एक ही है, किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं। अल्लाह के पैगंबर ही को फ़र्क करना था, उन्होंने कोई फ़र्क नहीं किया। जैसे मर्द नमाज पढ़ते हैं वैसे ही औरतें नमाज पढ़ती हैं। ये हमारा कुछ मिजाज बन गया है कि हमने हर हर मामले में औरतों से फ़र्क करना होता है। नहीं, किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं है। अल्लाह ताला ने एक ही नमाज हमेशा से तमाम नबियों को सिखाई है, तमाम पैगंबरों की उम्मतें उसी तरह नमाज पढ़ती रही हैं, हुजूर ने भी वैसे ही नमाज पढ़ी है और हुजूर की अजवाज मुतहरात और सहाबियात ने भी वैसे ही नमाज पढ़ी। जी, ये सवाल है कि क्या मुसलमान ख्वातीन किसी गैर मुस्लिम मर्द से शादी कर सकती हैं? शादी के बारे में एक बड़ी बुनियादी बात ये समझ लीजिए कि ये ज़िंदगी का फैसला है, यानी ये कोई 4 दिन की दोस्ती नहीं है। ये किसी जगह ने आप बैठ नहीं जा रहे या तफरी नहीं कर रहे, ये एक बड़ा संजीदा फैसला है। इस वजह से शादी करने के मामले में जो आदमी भी मुझसे मशवरा मांगेगा तो मैं ये कहूँगा कि भाई ये देखो कि मिजाज और तबीयत में कोई मुनासबत है, माशरती पस मंज़र में मुनासबत है, और बहुत सी चीज़ें हैं जिनको हम देखते हैं और देखेंगे। इसी तरह से अगर किसी शख्स के अखलाकी तसव्वुरात हैं, मिसाल के तौर पर मैं अगर रिश्वत को बहुत नापसंद करता हूँ तो मैं ये देखूँगा कि क्या मैं जिसके साथ शादी कर रहा हूँ उसके इसके बारे में क्या ख्यालात हैं। इसी तरह हम मुसलमानों का इम्तियाजी निशान क्या है? तौहीद।
हम एक खुदा के मानने वाले हैं, एक खुदा के साथ हम किसी को शरीक नहीं ठहराते। हमारे दीन में शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है, सबसे बड़ा जुर्म है। हमारी छत के नीचे ये मुमकिन नहीं हो सकता कि शिर्क को गवारा कर लिया जाए। तो इस वजह से माशरे में, दुनिया में तो हम शिर्क को देख रहे हैं, हमें कोई इख्तियार नहीं कि हम लोगों को रोकें, लेकिन जब हम खुद एक फ़ैसला करने जा रहे हैं तो उसमें हमें ये देखना चाहिए कि जिस तौहीद को हम मानने वाले हैं, क्या दूसरा फरीक भी उसके बारे में वही जज्बात रखता है, वही एहसास रखता है, वही शऊर रखता है। और कल को हमारी औलाद पैदा होनी है, उसने भी किसी चीज़ को इख्तियार करना है। तो मज़हब के मामले में भी इतना ही हसास होना चाहिए हर आदमी को जो मज़हब को बांधता है। उसूल की बात यह है कि मुसलमानों को मुसलमानों के अंदर शादी करनी चाहिए और मुसलमानों में भी ये सब कुछ देखना चाहिए जो मैंने आपसे अर्ज़ किया है, यानी तबीयत भी, मिजाज भी, माशरती पस मंज़र भी, उफ्ताद तबा भी, और इसके साथ तौहीद के मामले में भी। मुमकिन है कि मुसलमानों में बहुत से ऐसे लोग हों कि जो तौहीद के साथ बहुत सा शिर्क मिलाए हुए हों। तो तौहीद में ये हमारे दीन की इम्तियाजी चीज़ है कि इस दुनिया में खुदा का कोई शरीक नहीं है, ना उसकी ज़ात में, ना उसकी सिफात में, ना उसकी खल्क में, ना उसकी तदबीर में कोई शरीक नहीं है। तो इस वजह से इन दो चीज़ों को आप एक छत के नीचे कैसे इकट्ठा कर सकते हैं? इसमें तो ऐसी कशमकश पैदा होगी कि जिसमें घर नहीं बनेगा, ख़ानदान नहीं बनेगा। तो उसूल का जवाब ये है, लेकिन मैं बार बार ये तवज्जो दिला रहा हूँ कि इस वक्त जो गैर मुस्लिम मुल्कों में मसला पैदा हो रहा है वो ये नहीं है। वो मसला ये है कि ना हम अपने बच्चों में तौहीद का ये शऊर पैदा करते हैं, ना उनकी मज़हबी तालीम का बंदोबस्त करते हैं, ना ख़ुद हमारे अंदर कोई मज़हबी रवायत कायम रही होती है, ना हमें कभी नमाज का पता होता है, ना रोज़े का पता होता है। 20-22 साल की उम्र में जब अचानक एक बच्ची या बच्चा आके बताता है कि मुझे फ़लाँ से मोहब्बत हो गई है, तो अब मोहब्बत के मुकाबले में इस्लाम खड़ा कर देते हैं। तो अज़राह करम ये काम कभी ना कीजिए, यानी इसके नतीजे में सब कुछ जाएगा। अब आप जो कुछ कर चुके हैं उसके बाद ये काम भी होने दीजिए। आपका काम, अब वो बालिग हो गए हैं, उनको दीन बताना है, वो ज़िम्मेदारी आप पूरी करें, उसमें रुकावट डालने की कोशिश ना करें। ये ज़्यादा से ज़्यादा एक दीन के हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी है, इससे कोई कुफर नहीं हो गया, ये बहुत अच्छी तरह समझ लें। यानी जब रोज़ नमाज नहीं पढ़ी जा रही थी, किसी की ज़मीन पर शिकन नहीं आई, जब तौहीद शिर्क का कोई शऊर नहीं था, किसी को ख्याल नहीं हुआ, अब एक दीन के हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है तो अब सब हसास होकर बाद औकात बच्ची को बगल में दाब के पाकिस्तान भाग खड़े होते हैं। तो मेरी गुजारिश ये है कि जो कुछ आपने करना है वो पहले कीजिए, अपने बच्चों को एजुकेट कीजिए, उन्हें तौहीद बताइए, उन्हें शिर्क बताइए। ये उनके लिए शौरी मसला बनना चाहिए, वो इसके दलाइल तलब करेंगे आपसे, दलील से उन्हें बताइए कि इसकी कितनी अहमियत है, ये बताइए कि शिर्क खुदा पर झूठ बांधना है। तो ये तरबियत अगर आपने की है तो जैसे बच्चे हसास होंगे बाकी चीज़ों में, अखलाकी चीज़ों में हसास होते हैं ना, यानी अगर उनको पता चले कि जो जिसका वो इंतखाब कर रहे हैं धोखेबाज है तो करेंगे, ये मालूम होगा अगर ये हो कि वो अखलाकी कबाहतों में मुब्तला है तो करेंगे, ये हो कि वो जाली डिग्रियां फरोख्त कर रहा है तो करेंगे। तो इस वजह से जिस तरह अखलाकी मामलात में इंसान हसास होता है तो नहीं करता, ऐसे ही जब वो तौहीद के मामले में हसास होंगे तो नहीं करेंगे। लेकिन जब आपने उनको पहले हसास नहीं किया तो आज राय करम आप मोहब्बत और इस्लाम में तसादुम न कराइए। कुरान की एक आयत है कि तुम्हारी कुरान मजीद की एक आयत है कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेतियां हैं, जिस तरह चाहो उनमें दाखिल हो, इसकी कुछ लिमिटेशंस भी हैं या नहीं, और अगर हैं तो क्या? ये आयत ही गलत समझी और बयान की जाती है। इसमें अल्लाह ताला ने ये बताया है लोगों को कि तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का ताल्लुक़ एक लिबास का सा है या एक किसान का सा है। इस वजह से इसमें अल्लाह ताला ने जब एक बार कह दिया कि जिनसी ताल्लुक़ के मामलात और मियां बीवी के रिश्ते को उसने जायज़ करार दे दिया है, तो अब इसमें कोई बेजा पाबंदियां नहीं होनी चाहिए। यानी अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं इसमें कि तुम्हें अल्लाह ने एक हिदायत दे दी है, रास्ता दिखा दिया है, तुम जबिली तौर पर जानते हो कि सही तरीका क्या है, लिहाजा उसका लिहाज करते हुए मियाँ बीवी के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उनके बारे में अब किसी दूसरे को आके मुदाखलत नहीं करनी है। ये जो आज़ादी इंसान को इस दायरे में खुदा ने दी है ये उसका बयान है। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि जो तरीके फितरत के बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं उनको इख्तियार कर लिया जाए।
जी ये सवाल है कि इफ समवन इज बॉर्न गे और लेस्बियन, यानी अगर कोई हम जिंस परस्त पैदाइश के तौर पे यानी पैदाइशी तौर पे मजबूरन इस तरह से पैदा किया जाए कि वो अपनी क़बीलत पे मजबूर है कि वो लेस्बियन है या गे है, तो फिर उसका क्या कसूर है? क्योंकि वो उससे जो गुनाह सादिर हो रहा है खुदा ने उसको ऐसे ही बनाया है। इल्म की दुनिया में ये बात अभी तक एस्टेब्लिश नहीं हो सकी, बल्कि अहले इल्म इस बात को अब मानते हैं कि बाज़ औक़ात बहुत सी ऐसी दवाएँ इस्तेमाल की गई हैं पिछले इस अरसे के दौरान में जिसके लाजमी असर के तौर पर इस तरह के एहसास लोगों में पैदा हो गए हैं। इसी तरीके से बाज़ औक़ात बचपन में ऐसे हालात पेश आते हैं इंसान के अंदर, चूँकि अल्लाह ताला ने एक जबिल्ली तकाज़ा रखा है और वो ये कि वो एडिक्शन का शिकार हो जाता है, यानी अगर कोई दोस्त चार सिगरेट भी पिला दे तो बाज़ औक़ात जान छुड़ानी मुश्किल हो जाती है। तो बाज़ लोग बचपन ही में कुछ मुलाजमों का मामला कुछ और इस तरह का एडिक्ट हो जाते हैं। तो इसलिए ये बात कि अल्लाह ताला ही ऐसे पैदा करता है ये कोई इल्मी लिहाज से एस्टेब्लिश बात नहीं है। अभी तक साइंस इल्म इस मामले में कोई हतमी बात कहने की पोजीशन में नहीं है। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है। आप ये जानते हैं कि पैदाइशी तौर पर इंसान बाज़ अपने अंदर खामियां लेके पैदा हो जाता है। लोग लूले पैदा हो जाते हैं, लंगड़े पैदा हो जाते हैं, बाज़ आज़ा से महरूम पैदा हो जाते हैं, यानी बहुत सी और चीज़ें भी होती हैं। तो अगर थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि किसी इंसान के साथ ऐसा मामला हो गया है तो इसको खुदा की आजमाइश समझना चाहिए और ये मान लेना चाहिए कि खुदा ने नॉर्मल इंसानों के ऊपर भी बहुत पाबंदियाँ लगाई हैं, यानी जिन्स का जबिल्ली तकाजा जो है उसको मियाँ बीवी में महदूद किया है, इसलिए कि ख़ानदान का इदारा इंसान की हवा और पानी की तरह ज़रूरत है। तो कोई भी चीज़ अगर इस तरह की है तो हमारा परवरदिगार हमसे ये चाहता है कि हम इस दुनिया को आजमाइश की ज़िंदगी समझें। लूले हैं, लंगड़े हैं, अपाहज हैं, कोई और पैदाइशी नक्स है तो उस नक्स के साथ अल्लाह के कानून के मुताबिक जीना सीखें, और उसमें ये तय है कि सिर्फ मियाँ बीवी हैं जिनके माबैन जिन्सी ताल्लुक़ हो सकता है। इसके अलावा अगर कोई दोस्ती है, ताल्लुक है और मामला जिन्सी ताल्लुक तक नहीं पहुँचा तो फिर कोई एतराज़ की चीज़ नहीं। ये सवाल है जी कि अगर किसी औरत की शादी हुई है और उसका जो खाविंद है उसको गैर फितरी अमल यानी हजरत लूत वाला अमल करने पर मजबूर करता है तो वो खातून भी मजबूर है, वो क्या करे? रिश्ता इज़दवाज तोड़ ले? ये बिल्कुल एक नाजायज़ चीज़ है, इसकी गुंजाइश नहीं है हमारे दीन में इसको, क्योंकि ये दीन पाकीज़गी पर मबनी है, ये आखिरी दर्जे में पाकीज़गी की तालीम देता है। आप जानते हैं कि हमारे यहाँ पाकीज़गी की हसासियत का आलम यह है कि खतने को सुन्नत बना दिया गया है, यानी हर चीज़ को साफ पाक होना चाहिए। अदना दर्जे में इहतमाल भी पैदा हो जाए कि बदन में कोई गलाजत होगी तो उसको गवारा नहीं किया गया, यहाँ तक कि बालों के काटने और उसके लिए भी कुछ आदाब बताए गए हैं। तो इसलिए कोई गैर पाकीज़ा तरीका नहीं इख्तियार किया जा सकता। तो कोशिश करनी चाहिए कि मियाँ को ये बात समझाई जाए और उसके अंदर ये तब्दीली लाने की कोशिश की जाए। ये तो पहलू है इसका मज़हबी लिहाज से। दूसरी चीज़ ये है कि जिन्सी ताल्लुकात हों या कोई दूसरे ताल्लुकात, इनमें बीवी की मर्ज़ी के बगैर कोई काम नहीं किया जा सकता, यानी जायज़ काम भी नहीं किया जा सकता। जी हाँ, उसकी रजामंदी ज़रूरी है। ये सवाल है जी ज़बीहा गोश्त के बारे में, कहते हैं कि यहाँ नॉर्थ अमेरिका में ज़बीहा गोश्त के बारे में वही आरा पाई जाती हैं कि आप गोश्त नहीं खा सकते और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि आप बिस्मिल्लाह पढ़ के गोश्त कंज्यूम कर सकते हैं। ये मेरी कभी समझ में नहीं आया, बिस्मिल्लाह पढ़ के सूअर खा लेंगे? जो अल्लाह ताला ने चीज़ों के हराम हलाल के लिए उसूल बयान कर दिए हैं वो हर हाल में रहेंगे। दरिंदगी जो है ये जहाँ पाई जाएगी वहाँ हुरमत कायम हो जाएगी, इसलिए शेर का गोश्त हम नहीं खा सकते, चीते का नहीं खा सकते, किसी ऐसे जानवर का नहीं खा सकते कि जो कुचलियाँ रखता हो या गोश्त खाता हो। ये जानते हैं कि ये सूअर को क्यों हराम किया गया है? ये दुनिया में वाहिद जानवर है कि जो बकरी की स्पीशीज से है लेकिन गोश्त खाता है, और कुचलियाँ भी हैं इसकी। तो ये चूँकि दरिंदा और खाने का जानवर की मिली जुली कैफियत रखता है, तो इस वजह से अल्लाह ताला ने इसके बारे में अपना फ़ैसला दिया है कि इसको दरिंदा ही शुमार किया जाएगा और इसका गोश्त नहीं खाया जाएगा, ये वजह है इसकी। तो जो अल्लाह ताला ने हुरमतें कायम कर दी हैं वो रहेंगी, यही पाकीज़गी हमसे मतलूब है बदन में भी खाने पीने में भी। तो ज़बीहा के बारे में अल्लाह ताला ने ये बता दिया है और अल्लाह के पैगम्बरों ने कि इसमें चूँकि हम जान लेते हैं और जान लेने का अमल भी मछली की तरह नहीं होता कि जाल डाला पकड़ ली, बल्कि इसमें बाकायदा एग्रेशन के साथ छुरी चलाई जाती है और तब गोश्त हासिल किया जाता है। तो इसमें तीन शरायत आयद कर दी हैं
एक ये कि अल्लाह के नाम पर ज़बा किया जाएगा ताकि आप ज़ुबान हाल से ये कहें कि परवरदिगार मैं जान लेने की कोई हैसियत नहीं रखता था, ये तेरा फरमान और इजाज़त है तो मैं इसकी बुनियाद पर ये जान ले रहा हूँ गोश्त खाने के लिए। तो बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर असल में आप इस अथॉरिटी का ऐलान करते हैं कि ये खुदा की तरफ से इज़न मिला है तब मैं तुम्हें ज़बा कर रहा हूँ। दूसरी चीज़ जो उसके लिए ज़रूरी है वो ये कि ज़बा करने वाला ये रस्मी कलमात नहीं कह रहा, वो खुदा पर यकीन रखता है, ये खुदा को मानने वाला है। और तीसरे ये कि उसका खून निकलना चाहिए, खा वो किसी तरीके से निकल जाए, क्योंकि खून हराम है। तो ये तीन शरायत जब तक पूरी ना हो उस वक्त तक किसी जानवर का गोश्त नहीं खाया जा सकता। मैकडॉनल्ड्स की फ्रेंचाइज देना क्या जायज़ है, क्योंकि इसमें पोर्क पर मबनी खाना मौजूद होता है? अल्लाह ताला ने जो चीज़ें हमारे लिए हराम की हैं कि हम उनको नहीं खाएंगे, उनको ना खाना ये तो दीन का तकाजा है, मज़हब का तकाजा है। जो लोग इन चीज़ों को हराम नहीं समझते उनको कोई चीज़ इस नौइयत की बेचना, अच्छी बात यह है कि आदमी इससे भी इज्तनाब करे, लेकिन अगर किसी जगह पर ऐसा करना पड़ जाए तो ज़ाहिर है कि ये एक ज़िमनी चीज़ है, इसमें उम्मीद है कि अल्लाह ताला माफ़ फरमाएंगे, खाना किसी हाल में जायज़ नहीं। सोना मर्दों के लिए हराम क्यों है? सोना इन गोल्ड, सोना चांदी कंगन पहनना ये सब करना, औरतों मर्दों सबको रसूलुल्लाह ने कहा था कि ये नुमाइश ना करो तो बेहतर है, सबको ही रोका है। यानी आदमी को अपने लिबास में रहन सहन में कोई नुमाइश का अंदाज़ दौलत का, उस ज़माने में सोना बड़ी एक गैर मामूली चीज़ समझी जाती थी, कोई लोगों को रोज़मर्रा नहीं मिल जाता था जैसे आज मिलता है। आज के ज़माने में और बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो यही हैसियत इख्तियार कर गई हैं। तो इसमें औरतों ने जब ये कहा कि हमारा तो आराइश से बाइश करने को बहुत, तो आपने फरमाया कि अच्छा तुम पहन लिया करो, तो ये चीज़ है। वरना तो इस तरह की सब चीज़ों से हर एक कोई ज़रा कम रखना चाहिए इसको। इंटरेस्टिंग सवाल ये है कि क्या डॉक्टर की रिकमेंडेशन पर हम शराब पी सकते हैं बतौर इलाज, बतौर इलाज के? और शराब पीने की सज़ा क्या है? देखिए कुरान मजीद शराब के बारे में ये कहता है कि इन्नमल खमर वल मैसर रिज्सुम मिन अमली शैतान फजतनिबू हो फअलंतुम मुंतहून, यानी ये एक जुआ और शराब ये गंदा शैतानी काम है, ये कुरान मजीद के अल्फाज हैं, इससे बचकर रहो। और फिर बड़े ज़ोर से अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अब जब मैंने ये बात वाज़े कर दिया तो क्या बाज़ आते हो? तो ये आयत मैंने आपको सुना दी है, ये उस डॉक्टर को भी सुना दी। इस्लाम में दीन छोड़ने की सज़ा क्या है और कौन दे सकता है? दीन छोड़ने की कोई सज़ा नहीं, अल्लाह ताला ने ये ऐलान कर दिया है कि मैंने दीन के मामले में कोई जबर रवा नहीं रखा, ला इकराह फिद दीन, जिसका जी चाहे मन शाह फल जोमिन मन शाह फल जफर, चाहे ईमान कबूल करे चाहे कुफर इख्तियार करे। क़यामत में जो कुछ पूछना है पूछूंगा, इस दुनिया में किसी को हक नहीं है शिर्क कुफर और इर्तदाद, इर्तदाद अपोस्टेसी यानी दीन छोड़ना, इन तीनों की सज़ा का इख्तियार सिर्फ खुदा को है, दुनिया में भी आखिरत में भी। किसी इंसान को इस मामले में किसी को कोई सज़ा देने का हक नहीं। टैटू के बारे में पूछा जी कि क्या हम अपने बदन पे टैटूज लगा सकते हैं? हमारे दीन में बुनियादी उसूल ये है कि कोई चीज़ अगर अपने अंदर शिर्क रखती है या उसमें कोई गैर अखलाकी पहलू है, बस वो चीज़ें ममनू होंगी। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक जगह पर फहरिस्त बयान कर दी है कि मैंने क्या चीज़ें हराम की हैं। खाने पीने की चीज़ें जिनका हम अभी जिक्र कर रहे थे, उनके अलावा ये फरमाया है कि पैगम्बर मेरे बंदों को ये कह दो कुल इन्नमा हर्रम रब्बी, इनसे कहो कि मेरे रब ने सिर्फ पांच चीज़ें हराम की हैं, सिर्फ पांच चीज़ें, इन्नमा हर्रम रब्बी। वो पांच चीज़ें क्या हैं? बदकारी को हराम किया है, हक तलफी को हराम किया है, जान माल आबरू के ख़िलाफ़ ज़्यादती को हराम किया है, शिर्क को हराम किया है, अपनी तरफ से दीन बनाकर खुदा की तरफ मंसूब करने को हराम किया है। ये पाँच चीज़ें हराम हैं, इनके सिवा कोई चीज़ हराम नहीं। तो इनमें से कोई चीज़ अगर टैटूज़ में भी पाई जाती है, जैसे कि अरबों के यहाँ बाद ऐसे टैटूज थे और इस तरह की चीज़ें थीं कि जिनको लोग इस तरह के वहम में मुशरिकाना अकायद के साथ करते थे कि मैंने इस तरह से अपने होंठ में से एक सलाख गुजार दिए तो इससे ये हो जाएगा, इसको रसूलुल्लाह ने रोका, इसलिए कि शिर्क बिल्कुल ममनू है। बाकी चीज़ों के मामले में असल चीज़ ज़ौक है, उसमें आप ख़ुद फैसला कर लीजिए।
मौजज़ात के बारे में सवाल है कि कुरान मजीद में पैगम्बरों के मौजज़ात मेंशन हैं, तो ये साइंस से हम इनको कैसे रिकनसाइल करेंगे, इसलिए कि साइंस तो इनके बारे में ज़ाहिर एक मुख्तलिफ नुक्ता नज़र रखती है। साइंस का ये दायरा ही नहीं है कि वो इसमें कोई नुक्ता नज़र कायम फरमाए। साइंस का दायरा ये है कि वो मादे में कारफरमा कवानीन का मुताला करती है। साइंस ने जब जदीद दौर में अपनी इब्तदा की थी आज से 500 साल पहले, तो ये ऐलान करके इब्तदा की थी कि आज से हम फ़लसफ़े का उसलूब छोड़ रहे हैं। आपको मालूम है कि फ़लसफ़ा ही है जिसके पेट से साइंस पैदा हुई है। तो जो बड़े फ़लसफ़ी थे उनके ज़्यादा मौजूआत ये थे कि कायनात कहाँ से आई है, क्यों ऐसे है, कायनात का पस मंज़र क्या है, कायनात का अंजाम क्या होगा, ये उनके मौजूआत थे। तो साइंस ने ये फ़ैसला किया कि हमारे पास इन चीज़ों का जायज़ा लेने के लिए कोई बुनियाद मौजूद नहीं है, तो हम तजर्बे और मुशाहदे पर अपने इलम की बुनियाद रखेंगे। हम वाए को ज़ेर बहस नहीं लाएंगे, हाउ कैसे को ज़ेर बहस लाएंगे और मादे के कवानीन दरियाफ्त करेंगे। दुनिया में दो चीज़ें थीं, एक मादा और एक नफ्स। उन्होंने नफ्स के ऊपर भी तहकीक का काम नहीं किया, मादे को मौजू बनाया, उसके कवानीन दरियाफ्त किए और हैरत अंगेज़ चीज़ें पैदा कर दी। यानी इस वक्त एक नई दुनिया वजूद में लाने में कामयाब हो गए हैं, और इस दुनिया को वजूद में लाने का बायस क्या चीज़ बनी है, ये फैसला, यानी उन्होंने उन मौजूआत को छोड़ दिया। तो इस वजह से ये साइंस का मौजू नहीं है। जब हम ये मान अक्ल में मान लेते हैं कि इस कायनात का एक परवरदिगार है, यानी इल्म और अकल के दलाइल से हमने तस्लीम कर लिया कि इस कायनात का एक खुदा है, एक परवरदिगार है, तो अब खुदा के बनाए हुए कवानीन है, जिस कानून को जब चाहे तोड़ दें, जब चाहे उसकी खिलाफवर्जी करें। तो मौजज़ा असल में खुदा की तरफ से होता है, वो किसी तबई कानून पर नहीं होता कि साइंस उस पर हुक्म लगाए। यानी खुदा फैसला करता है कि मुझे फ़लाँ मामले में अब वो तरीका इख्तियार करना है जो इससे पहले मेरे कानून में नहीं है। वो कायनात का खालिक है, वो किसी साइंसी कानून का पाबंद नहीं है। चुनाचे आप देखिए कि हज़रत मूसा को जब फ़िरौन के पास भेजने का फ़ैसला किया है अल्लाह ताला ने, तो ये फरमाया कि एक बाजबरूत बादशाह है, जाते ही गर्दन मार देगा, बात कहाँ सुनेगा, तो मैं तुम्हें मसल्ला करके भेज रहा हूँ और दो मौजज़ात दे दी, जिनके ज़रिए से उनकी हैबत तारी हो गई और फिर बात सुनाना मुमकिन हो गया। तो इस वजह से मौजज़ा असल में अल्लाह ताला की तरफ से किसी चीज़ को एक नए तरीके से वजूद में ले आने का अमल है। तो आप खुदा को मानते हैं तो खुदा कोई बेबस हस्ती नहीं है कि वो कवानीन का पाबंद हो गया है। साइंस का काम दुनिया में जो मादे के कवानीन है उनका मुताला करना है, इसलिए उसको अपने हदूद में रहना चाहिए। क्या किसी नॉन मुस्लिम कंट्री में जैसे अमरीका है रहना जायज़ है और यहाँ काम करना जायज़ है? खुदा की ज़मीन है, जहाँ आप जी चाहे रहिए। आपको मालूम है कि जब अल्लाह ताला के पैगंबर की बेइज्जत हुई तो सहाबा किराम दुनिया भर में फैल गए थे, मालूम नहीं किन किन जगहों पर गए। आपके आबाओ अजदाद हिंदुस्तान में भी आए होंगे, उस वक्त वो भी एक गैर मुस्लिम मुल्क था, आज भी वो अक्सरियत का मुसलमान मुल्क नहीं है। यानी जहाँ से हम सब आए हैं उस मुल्क में आज भी 1 अरब के करीब अब तो हिंदू हैं, और शिर्क को एक मज़हब की हैसियत से मानने वाले लोग हैं। यानी जो सबसे बड़ा मसला है, हो सकता है उसमें मुसलमान गए रहे, उनकी नस्लें वहाँ परवरिश पा के, उन्होंने वहाँ दुनिया का आला तरीन इलम पैदा किया, बल्कि पिछले 300 साल से वो लीड कर रहे हैं मज़हबी इलम में पूरी दुनिया को। जितने बड़े लोग हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं मज़हबी इलम के माहरीन, वो आलम अरब में 10वां हिस्सा भी नहीं है। तो इस वजह से इसका कोई इससे ताल्लुक नहीं है। कौन सा मुल्क है वो आपको मुंतखब करना है, अपने हालात के लिहाज से फ़ैसला करना है। हाँ, अलबत्ता जैसे मैंने पहले सवाल के जवाब में अर्ज़ किया था, किसी जगह आपको मज़हब पर अपने दीन पर अमल करने से रोका जाए तो वहाँ अल्लाह ताला ये कहते हैं कि अगर कोई बेहतर जगह है तो हिजरत कर जाओ। रेंटल इनकम के बारे में सवाल है, मकान के जो किराया है, क्या मकान की कीमत पर हम ज़कात देंगे या उससे किराया हासिल होता है उस पर ज़कात देंगे? तमाम किरायों का 10% ज़कात होगी। उसमें जिस वक्त कोई प्रोडक्शन यूनिट बन जाता है तो फिर उसकी मालियत पर ज़कात नहीं होती। जैसे आपने ज़रई ज़मीन ख़रीदी, वो करोड़ों की हो सकती है, जैसे ही वो प्रोडक्शन देने लग जाती है तो फिर ज़रई ज़मीन की कीमत पर ज़कात नहीं होती, जो वो प्रोड्यूस करती है उसका 10% ज़कात होती है। ऐसा ही मामला किराए का है, ऐसा ही मामला फ़ीसों का है, ऐसा ही मामला सैलरीज़ का है, इसमें 10% ज़कात होगी, और वो प्रोडक्शन का, ग्रॉस प्रोडक्शन का। आप भी कहते हैं कि ज़कात को आप सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं इनकम टैक्स से,
तो क्या मगरब में यानी यूएस में भी ये किया जा सकता है? जी बिल्कुल, दुनिया के हर मुल्क में किया जा सकता है, क्योंकि असल में ज़कात अपनी असल हकीकत के लिहाज से सोसाइटी का एक हक है। तो ये सोसाइटी का हक इस्लामी कानून भी यही है कि हुकूमत के हवाले कर दिया जाए। तो अगर यहाँ की हुकूमतें आपसे टैक्स ले लेती हैं तो आप अपनी ज़कात का हिसाब कर लें और फिर देखें कि क्या उसके बराबर अदायगी हो गई है, तो ठीक है अदा हो गई, लेकिन अगर उससे कम है तो फिर बाकी को अदा करें। रोज़े क़यामत की मौजूदगी में अज़ाबे कब्र का क्या मज़हबी जवाब है? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बताया है कि इंसान जब दुनिया से रुख्सत होता है तो उसको तीन कैटेगरीज में बांट दिया जाता है। एक वो लोग हैं कि जिनके लिए किसी हिसाब किताब की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने ईमान और अमल के तकाजे आखिरी दर्जे में पूरे कर दिए, जैसे अल्लाह के पैगंबर हैं, जैसे बड़े गैर मामूली हस्तियाँ हैं, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु हैं, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं, अली रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। तो इस दर्जे के लोगों के बारे में ये फरमाया है कि जैसे ही वो दुनिया से रुख्सत होते हैं, इसमें ख़ास तौर पर उन लोगों का जिक्र किया है जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं, अल्लाह की राह में अपनी जान दे देते हैं। तो ये फरमाया है कि उनको एक तरह की ज़िंदगी दे दी जाती है जो जिस्म के साथ नहीं होती, वो ज़िंदगी हमारे शऊर में तो नहीं आती लेकिन अल्लाह दे देते हैं और फिर उन पर अपनी नेमतें भी नाजिल करना शुरू कर देते हैं। इन रब्बिहिम युरज़कून, यानी अपने रब के यहाँ उनको एक तरह की ज़िंदगी देकर बहुत सी नेमतें, बहुत सा रिज्क, बहुत सी इनायतें उन पर शुरू हो जाती हैं। एक कैटेगरी है। दूसरी इसके बिल्कुल अपोज़िट, बिल्कुल बरक्स उन लोगों की है कि जिन्होंने खुदा के मुकाबले में सरकशी इख्तियार की और आखिरी दर्जे में सरकश हो गए, जैसे फिरौन है, जैसे अबू जहल है। उनके बारे में भी कुरान ने बता दिया कि जैसे ही वो दुनिया से रुख्सत होते हैं तो उनके ठिकाना उनको शब और रोज़ दिखाया जाता है, वो एक तरह का अजाब और टॉर्चर उनके लिए शुरू हो जाता है। बाकी जो लोग हैं जिनका मामला ना इधर है ना उधर है, नेकी भी की है, बुराई भी की है, हमारी आपकी तरह ईमान भी है, कभी कभी कम भी हो जाता है, गलतियाँ भी करते हैं, उनका मामला क़यामत में पेश होगा। वो सोए रहेंगे, उठाए जाएंगे, क़यामत में पेश होगा, फिर जो नतीजा निकलेगा उसके लिहाज से उनको भेज दिया जाएगा। तो ये है कुरान मजीद का बयान। सलात के क्या मानी है? अगर इसके मानी दुआ के हैं तो हम दुआएं मांगते रहते हैं, तो ये दुआएं क्या नमाज के कायम मकाम नहीं है, मसलन सिरात मुस्तकीम पे चलना? सलात जो है वो दुआ को कहते हैं। इसी दुआ को मांगने का एक तरीका खुदा के पैगंबरों ने हमें बताया कि दुआ मांगने के लिए आप अल्लाह ताला की अज़मत का एतराफ़ करें, अपने आमाल से भी और अपनी ज़ुबान से भी। उसी का नाम नमाज है। ये खुदा के पैगंबरों का सिखाया हुआ तरीका है, यानी अल्लाह से मुनाजात करने, अल्लाह से दुआ करने, अल्लाह की अज़मत का एतराफ़ करने के लिए पैगंबरों ने हमें ये तरीका सिखाया है। और ये तरीका सब पैगंबरों के यहाँ ऐसे ही रहा है, सब पैगंबरों के यहाँ ऐसे ही पांच नमाज़ें पढ़ी जाती रही हैं। हज़रत मसीह भी ऐसे ही पांच नमाज़ें पढ़ते थे, हज़रत मूसा भी ऐसे ही पांच नमाज़ें पढ़ते थे। आप इंजील को पढ़ें तो उनमें जगह जगह आपको ज़िक्र मिलेगा कि हज़रत मसीह यहाँ दोपहर की नमाज़ के लिए गए और असर की नमाज़ के लिए गए। तो तमाम पैगंबरों के यहाँ यही तरीका रखा गया। रसूलुल्लाह सल्लम ने इस नमाज़ की पदा नहीं की, बल्कि ये पहले से अरब में पढ़ी जा रही थी। कुरैश मक्का हज़रत इब्राहिम की औलाद है, तो वो भी नमाज का अहतमाम करते थे, हज करते थे इब्राहिम के तरीके पर, रोज़े रखते थे। तो उसी नमाज को जारी कर दिया गया है। तो इसलिए ये पैगंबरों ने खुदा से मुनाजात और दुआ और उसके हुजूर में हाज़िरी का एक तरीका मुकर्रर किया है। तो इस तरीके ही के मुताबिक वो दुआ करना लाजिम है। वो हमारे लिए पाबंदी है कि हम पाँच वक्त जो फ़र्ज़ नमाज जिसको कहते हैं वो अदा करेंगे। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि आपकी माँ या आपके बाप ने आपसे ये कहा कि बेटा सुबह पाँच मिनट, शाम पाँच मिनट मेरे पास बैठा करो आके, या मुझसे मिल लिया करो, तो अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि मेरे बंदो पाँच वक्त ज़रा मेरे पास भी आ जाया करो। तो इसी शौक़ के साथ, इसी मोहब्बत के साथ जाना चाहिए उनके पास। ब्लास्फेमी के बारे में सवाल है कि तौहीन रिसालत की क्या सज़ा है? कुरान मजीद में सिर्फ पाँच जराइम की सज़ाएँ अल्लाह ताला ने मुकर्रर की हैं। एक इसकी कि कोई ज़मीन पर फसाद पैदा करने के लिए खड़ा हो जाए, लोगों की जान माल आबरू के लिए ख़तरा बनकर खड़ा हो जाए, इस तरह के लोगों के लिए सूरह मायदा में अल्लाह ताला ने कुछ सज़ाएँ बयान की हैं। फसाद फिल अर्ज़ की सज़ाएँ इनको कहा जाता है। दूसरे चोरी की सज़ा बयान की है, इंतहाई सज़ा, यानी जब जुर्म आखिरी दर्जे में हो जाए और मुजरिम
मुसलमान हो, इस्लाम का शऊर रखता हो और इसके बावजूद चोरी जैसे जुर्म का इरतकाब करे, उसके पास कोई उज़र ना हो, तो उसके लिए सज़ा बयान कर दी है। बदकारी के लिए अल्लाह ताला ने सज़ा बयान की है, बदकारी की तोहमत लगाने के लिए भी एक सज़ा अल्लाह ताला ने बयान कर दी है। तो ये सज़ाएँ हैं जो अल्लाह परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में बयान की हैं। इनके अलावा कोई सज़ा ना कुरान में बयान हुई है ना हदीस में। चुनाचे ब्लास्फेमी और इस तरह के मामलात में रियासतें कोई कानून बनाना चाहें तो बना सकती हैं, कुरान मजीद में हदीस में इसकी कोई सज़ा बयान नहीं। फ़िरके क्यों हैं और हम इनको कैसे ख़त्म कर सकते हैं? फ़िरका हमेशा जहालत से पैदा होता है और जब तक जहालत बाकी है ये पैदा होते रहेंगे। देखिए, दुनिया में अल्लाह ताला ने इंसान को इस तरह बनाया है कि उसमें इल्मी इख्तलाफ हो जाता है। वो साइंस में भी होता है, तिब में भी होता है, सियासत में भी होता है। अगर इल्मी इख्तलाफ ना होता हो तो इलेक्शन करवाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। यानी इंसानों के माबैन इख्तलाफ एक बड़ी हेल्दी चीज़ है, ये कोई कॉन्डेम करने की चीज़ नहीं है, मजम्मत की चीज़ नहीं है, इख्तलाफ हो जाता है। इसी तरह किसी शख्स की राय से बाज़ औक़ात बहुत लोग मुतासर भी हो जाते हैं और एक मकतब फ़िक्र या एक स्कूल ऑफ थाट भी वजूद में आ जाता है। ये साइंस में भी होता है, मज़हब में भी होता है, ये इल्म का दायरा है, इसमें कोई हरज की बात नहीं। लेकिन जिस वक्त बेइल्मी की बुनियाद पर कोई गिरोह या कोई फ़र्द ये दावा शुरू कर देता है कि हकीकत सिर्फ़ मैंने दरियाफ्त की है, मेरे अलावा हर एक गुमराही में पड़ा हुआ है और सब के सब जहन्नम में जाने वाले हैं, तो इससे फ़िरकाबंदी वजूद में आती है। ये जहालत की पैदावार है। जैसे जैसे आप इलम बढ़ाते चले जाते हैं ये ख़त्म हो जाती है। ये लॉटरी के जो टिकट हैं जी, इनको सेल करना कैसा है? जुआ हर हाल में ममनू है, इसके करीब नहीं जाना चाहिए। मैंने अभी आपको कुरान की आयत सुनाई है, इन्नमल खम्र वल मैसिर रिज्सुम मिन अमलिश शैतान। जुआ और शराब ये गंदा शैतानी काम है, अल्लाह ताला फरमाते हैं फजतनिबू। और अगर कभी जुए की आपने शनाख्त देखनी हो तो उन लोगों को की ज़्यारत फरमाया कीजिए गाहे गाहे जो इसमें मुलव्वस होते हैं। अमूमन पाकिस्तान में और सऊदी अरेबिया में रमज़ान में फ़र्क होता है, एक या दो दिन का फ़र्क होता है, और फिर हम इसके बारे में कैसे तय करें कि लैलतुल कदर जो है वो क्या ये माना जाए कि दोनों मुल्कों में मुख्तलिफ दिनों में आती है? लैलतुल कदर को जब खुदा ने तय करके आपको नहीं बताया तो आपको तय करने की मुसीबत क्यों पड़ गई? रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद में ये बताया गया कि आप पर कुरान रमज़ान में नाजिल किया गया था और रमज़ान में एक ऐसी रात में नाजिल किया गया था जो बड़ी कदर व कीमत की रात है, खुदा उसमें फ़ैसले करता है। ये बहुत बाद में आपको बताया गया, यानी कुरान नाजिल होना शुरू हो गया कई बरस के बाद ये आपको बताया गया। तो जब आपको बताया गया तो फितरी तौर पर आपने पीछे मुड़ के देखा है कि अच्छा वो कौन सी रात थी। ज़ाहिर है कि कुरान आप पर नाजिल होना शुरू हुआ था तो आपको अंदाज़ा हुआ कि वो शायद रमज़ान के आखिरी अशरे की कोई रात थी और शायद वो कोई ताक रात थी। बस इतनी बात है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। बाकी जो कुछ है वो अफसाना तराजी है, इतनी बात है। यानी रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ख्याल करके कि मेरे ऊपर कुरान का नज़ूल याद किया, कब हुआ था, कौन सी रात थी, आपको बिल्कुल मुतय्यन तौर पर याद नहीं आया। जब कोई वाकया होता है तो बाज़ हम भूल जाते हैं, तो आपको भी याद नहीं आया, आपने अंदाज़ा किया। तो इसलिए रमज़ान के आखिरी अशरे में 10 दिन आप ज़्यादा इबादत करते थे। उसका ज़िक्र हदीसों में आता है, रसूलुल्लाह की सीरत में भी बात बयान होती है कि शद्द मेज़र हो वैकद अहला हो, यानी आप उसमें अपने अहलो अयाल को भी बेदार रखने की कोशिश करते थे और ख़ुद भी बड़ी कमर कस लेते थे कि मैं ज़्यादा अल्लाह की इबादत करूँ। ये एक इत्तला पर खुदा के पैगम्बर का रिस्पॉन्स है। तो इसलिए ना इसको मुकरर किया गया है, ना इसके बारे में कोई हिदायत दी गई है, ना अल्लाह ने इसके लिए कोई इबादत मुकरर की है। वही रवैया इख्तियार करना चाहिए जो रसूलुल्लाह ने इख्तियार किया कि रमज़ान के आखिरी अशरे में ज़्यादा इबादत की तरफ रुझान कर लिया जाए। अगर अल्लाह ताला का करम होगा तो कोई बड़ी कीमती साथ किसी भी इंसान को मैसर आ सकती है। अहले इल्म में तो इस मामले में भी इत्तफाक़ नहीं है कि हर रमज़ान में आती है, बाद लोग तो कहते हैं 1000 साल के बाद आती है। तो इस वजह से इसमें जो आम तौर पर बातें लोग बयान करते हैं उनकी कोई हकीकत नहीं है। असल बात जो है वो ये है। तो लैलतुल कदर के मामले में मैंने ये गुजारिश कर दी। बाकी रमज़ान ईद के मामले में मेरे नज़दीक महीना कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है, इसको साइंसदानों के सुपुर्द कर दीजिए। बड़ी इनायत, इसका कोई मज़हब से ताल्लुक़ नहीं, ये मज़हबी मसला ही नहीं है। यानी हैरत होती है कि हमारे लिए
नमाज पढ़ने के अवकात भी सूरज के लिहाज से मुकर्रर किए गए हैं। साइंसदानों ने एक घड़ी बना के हमारे हाथ पर बांध दी है, हम देखते हैं ना, सूरज देखने के लिए जाते हैं ना, बाहर निकल के देखते हैं, कमरों में नमाज पढ़ लेते हैं, वक्त हो गया। रमज़ान में यही करते हैं ना आप, जब रोज़ा खोलना होता है। तो चाँद के मामले में भी इल्मी तौर पर अब दुनिया वहाँ पहुँच गई है कि आप साइंसदानों से कहें, वो आपको हज़ार साल का कैलेंडर बना के दे देंगे। इसका मौलवियों के साथ, मजहबी लोगों के साथ, उलमा के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ये उनके करने का काम ही नहीं है। मैं तो बारहा ये कहता रहा हूँ, मैंने आपको भी सुना देता हूँ और जगहों पर भी ये वाक़या सुनाया है कि ग़ुलाम इसहाक़ साहब जब पाकिस्तान के सदर थे तो उन्होंने मुझे रोयत हलाल कमेटी में नामज़द करके ख़त लिख दिया मेरे नाम। तो मैंने कुछ दो दिन के वक्फे से उनको जवाब दिया कि दो दिन मैंने बहुत गौर किया जनाब सदर, आपका बहुत शुक्रिया इज़्ज़त अफजाई का, मुझे अपने अंदर कोई सलाहियत चाँद देखने की नज़र नहीं है, इसलिए मैं मान रहा हूँ। ये साइंसदानों का मसला है। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, मुझे ये बताइए कि अगर 30 रोज़े पूरे हो जाएं, इसके बाद आप चांद देखते हैं? क्यों नहीं देखते? वजह क्या है? इल्मी तौर पर यह साबित है कि कमरी महीना 30 से ज़्यादा का नहीं हो सकता। यही चीज़ 29 के बारे में साइंसदान कर चुके हैं, वो आपको बिल्कुल मुतय्यन तौर पर बता सकते हैं कि चांद की पैदाइश किस वक्त हुई, किस वक्त नहीं हुई। इसके लिहाज से कैलेंडर बनवाइए उनसे और इत्मीनान के साथ से ईद भी कीजिए और रमज़ान भी शुरू कीजिए। साइंसदानों के सुपुर्द कर दें इस मामले को, उलमा से छीन कर, दस्तबस्ता छीनिएगा, कोई ज़बरदस्ती ना कीजिएगा, साइंसदानों के हवाले कर दें ताकि अमन कायम हो और वो सूरत हाल पैदा ना हो कि बहन की आज ईद है और भाई का आज रोज़ा है। इंटरेस्टिंग सवाल है जी कि मरने के बाद जिंदा होने का जो ख्याल है ये तो बहुत ही लो आई क्यू पर मुश्तमिल है, इसलिए दुनिया मुसलमानों पर हंसती है। जो लोग मौत पर ज़िंदगी को ख़त्म करते हैं उन पर हंसना चाहिए, उसकी वजह यह है कि उन्होंने इंसान का मुताला किया ही नहीं है। इंसान एक जहान कबीर है, अपने बातिन में वो बेशुमार एहसास रखता है, एक बाशऊर हस्ती है, उसकी तमन्नाएं हैं, उसकी उमंगें हैं, उसकी आरजुएं हैं, वो अदल और जस्टिस के लिए गैर मामूली मोहब्बत रखता है। ये मौत तक की ज़िंदगी इनमें से एक को भी पूरा नहीं करती, तो इसलिए उन लोगों पर हंसना चाहिए कि जो मौत पर ज़िंदगी को ख़त्म कर दें। अगर गुस्से में आकर शौहर बीवी को तलाक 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 कह दे तो क्या तलाक हो जाती है? क्योंकि अमेरिका में ऐसे बहुत से घर बर्बाद हुए हैं इस वजह से। तलाक के लिए अल्लाह का हुक्म ये है कि आप सोच समझ कर, ठंडे दिलो दिमाग के साथ आज़म करके, इरादा करके, दो आदमियों को बुला के गवाह के तौर पर फिर तलाक दें। तो इसलिए अगर कोई आदमी इश्तियाल में, गुस्से में इस तरह की बात कहता है तो बीवी को मुतल्लिका करार देने की बजाय उसको अमराज दिमागी के शफाखाने में भेजना चाहिए। इश्तियाल, गुस्से या इस तरह की किसी कैफियत में कोई तलाक वाक़ नहीं होती। मैं अक्सर लोगों को ये पूछता हूँ कि अगर मैं इश्तियाल में आके किसी जगह बैठ के ये कह दूँ कि हमसाये की बीवी से मेरा निकाह हो गया तो हो जाएगा? यानी आपको निकाह करना होता है, उसके लिए एहतमाम करते हैं, कुछ चार आदमियों को बुलाते हैं, कुछ बारात लेके जाते हैं, उसके बाद कलमे पढ़वाते हैं, तब कहीं जाके आप कहते हैं कि आप और तलाक। तो ये बिल्कुल गलत बात है। जिस वक्त कोई आदमी ऐसी हरकत करे उसका बयान लेना चाहिए और उसको पूछना चाहिए कि तुमने ऐसा क्यों किया है, तुम्हारी ज़हनी हालत ठीक थी, तुम इश्तियाल के आलम में थे या तुमने सोच समझ कर ये इरादा किया है? तो जब वो गुस्से या इश्तियाल की हालत से निकल कर फिर ये कहता है कि नहीं मेरा ये पक्का इरादा था, तो फिर उसे कहना चाहिए कि उस प्रोसीजर के मुताबिक तलाक दो जो अल्लाह अल्लाह के पैगम्बर ने मुकर्रर किया है। और ये बात भी समझ लीजिए कि तलाक सिर्फ़ एक दो भी नहीं, तीन भी नहीं, ज़ुबान से ये लफ्ज़ भी नहीं निकालना चाहिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि जो लोग एक वक्त में तीन तलाक देते हैं वो खुदा की किताब से खेलते हैं, ये सख्त जुर्म है। इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु सज़ा दिया करते थे। तो इसलिए तलाक एक दी जाती है। अगर आपने तीन महीने के अंदर रजू करना है तो आप रजू कर लेंगे, कोई उस पर कोई मसला नहीं। अगर तीन महीने गुजर जाएंगे तो बीवी अलग, आप अलग हो जाएंगे, जब चाहे दोबारा निकाह कर लें। एक तलाक, बस एक तलाक, इसके सिवा कुछ नहीं।
क्या औरत सालिसी काउंसिल में तलाक मांगने के लिए जा सकती है और क्या उसके मुतालबे में उसको तलाक मिल जाती है? जी बिल्कुल, सबसे पहले तो उसको शौहर से बात करनी चाहिए कि मुझे तलाक दे दो, और हर माकूल आदमी को समझाने बुझाने के बाद उसके मुतालबे को मान लेना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा ना हो तो फिर वो सालसी कौंसल अदालत जहाँ चाहे चली जाए, वहाँ जब उसका मुकदमा साबित हो जाएगा तो तलाक वाक़ हो जाएगी। मैंने तो जब मैं इस्लामी नज़रियाती कौंसल का रुकन था तो औरतों को इस अज़ियत से निकालने के लिए एक और तजवीज़ पेश की थी, और मैंने ये कहा था कि हमें निकाह नामे ही के ऊपर एक इबारत लिख देनी चाहिए जिसमें ये बता दिया जाए कि अगर कभी औरत तलाक का मुतालबा करेगी तो शौहर 90 दिन के अंदर अंदर उसको तलाक देने का पाबंद होगा। लेकिन वो लोग कहाँ मानते हैं इस तरह की इस्लाहत। एक सवाल ये है जी कि क्या मेरे वालिद साहब मुझे अपनी खाला की बेटी से शादी करने पर मजबूर कर सकते हैं? क्योंकि कज़न मैरिजेज उनके ख्याल में जायज़ हैं। किसी वालिद और किसी वालदा को अपने बच्चे को शादी पर मजबूर करने का कोई हक नहीं, अगरचे वो खाला की बेटी हो। तो ये तो एक लड़के और लड़की ने फैसला करना है, वालदान का काम यह है कि वो मशवरा दें, राय दें, फैसिलिटेट करें, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। जब आदमी आकिल बालिग हो गया तो ये ज़िंदगी का फैसला है, ये फैसला कोई दूसरा नहीं करा सकता उससे। वालदान को अपनी तरबियत करनी चाहिए। ये आप खुदा और खुदा के रसूल के साथ मजाक कर रहे होते हैं जो आप जाते हैं लड़की से पूछने के लिए उस मौके के ऊपर, लड़के को कहते हैं कि कबूल है, कबूल है, कबूल है, तो जब आपने पहले ही उसको जूता मार के कबूल करवा लिया तो आप क्यों पूछ रहे हैं? ये ज़रूरी है कि उसका हक माना जाए। अलबत्ता आप मशवरा दीजिए, राय दीजिए, और बच्चों को भी चाहिए कि वह अपने वालदैन का एहतराम करें, इज़्ज़त करें, उनकी राय को अहमियत दें, उनसे पूछें कि आपको क्या इख्तलाफ़ है या आप क्यों ये सजेस्ट कर रहे हैं। गुफ्तगू होगी, बात होगी, मुकालमा होगा, इस्तदलाल भी होगा, सोच समझ के फैसला करें, लेकिन आखिरी हक लड़के और लड़की का। साइंस ने ही साबित कर दिया है कि जो कज़न मैरिजेज हैं इससे बच्चे डिफेक्टिव पैदा होते हैं, तो फिर इस्लाम ने इसमें मना क्यों नहीं किया? इस्लाम तिब्बी मशवरे देने के लिए नहीं आया, वो सिर्फ अख़लाक़ी मामले को ज़ेर बहस लाता है। ये साइंसदानों का काम है, उन्होंने आपको तहकीक करके बता दिया, आपको इसमें एहतियात करनी चाहिए। जिस कमरे में तस्वीरें हों वहाँ क्या आप नमाज़ पढ़ सकते हैं? जी हाँ, कोई हर्ज की बात नहीं है, आप पढ़ लें। असल में ये हर चीज़ को समझना चाहिए कि वो क्या है। यानी जब आदमी नमाज़ पढ़ने के लिए खड़ा होता है तो उसकी तवज्जो खुदा की तरफ रहनी चाहिए, यानी कोई ऐसी चीज़ जो उसको मतवज्जे करे या उसको मशगूल कर ले उसको हटा देना चाहिए। तो असल चीज़ ये है, उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। अगर आप किसी कोने में खड़े हो गए हैं जहाँ आपकी तवज्जो खुदा की तरफ है, आप उसके दौरान में तस्वीरें नहीं देख रहे या गज़लें नहीं पढ़ रहे, तो ठीक है। इसी से मिलता है वाले जी कि अगर हम कपड़े ऐसे पहन सकते हैं जिनमें तस्वीरें हों। मैंने अर्ज़ किया कि तस्वीर, मौसीकी, शायरी, ये सब फ़नून लतीफ़ा हैं, फ़ाइन आर्ट्स हैं, इनमें कोई चीज़ नाजायज़ नहीं है, कोई चीज़ भी नाजायज़ नहीं है। इनका बाज़ औक़ात गलत इस्तेमाल करते हैं, तो गलत इस्तेमाल से बचना चाहिए, बाकी इनमें कोई नाजायज़ चीज़ नहीं है। शफात के कॉन्सेप्ट के बारे में, इंटरसेशन के बारे में पूछते हैं कि ये कुरान की रूह से इसकी क्या हैसियत है? कुरान मजीद ने सूरह तौबा में इस मसले को बिल्कुल वाज़े कर दिया, और वो ये है कि जब बंदा अपने परवरदिगार से मगफरत चाहता है, ऐसे बहुत से लोग हैं, हम सब कमज़ोर हैं, बहुत से गुनाह हो जाते हैं, बहुत सी गलतियां हो जाती हैं, तो एक मुसलमान, एक बंदा मोमिन, खुदा को मानने वाला जब अपनी गलतियों कोताहियों की माफ़ी मांगता है, तो अल्लाह ताला अगर ये फ़ैसला कर लेते हैं कि इसकी माफ़ी कबूल करनी है, तो बाज़ औक़ात अपने पैगंबरों से भी पूछते हैं कि आप क्या कहते हैं। जैसे रसूलुल्लाह सल्लम के ज़माने में अल्लाह ताला ने जिन लोगों ने बड़े जरायम किए थे उनको ये हिदायत की कि आप ख़ुद भी माफ़ी मांगिए और रसूलुल्लाह से भी कहिए कि वो आपके लिए माफ़ी मांगे। यही शफात है, ये दुनिया में भी होगी और क़यामत में भी होगी, लेकिन पहले आपको माफ़ी मांगनी, ये इसके बग़ैर नहीं हो सकती। चर्स पीना या मरिजुआना पीना, क्या ये हलाल? कोई ऐसी चीज़ जो इंसान की अकल को खप्त कर दे उससे इज्तनाब करना चाहिए। वो सब वही रिजसुम में नमली शैतान है, गंदा शैतानी काम है। तालिबान की इस्लाम की इंटरप्रिटेशन आपसे इतनी फ़र्क क्यों? मेरी इस्लाम की इंटरप्रिटेशन क्या है, मैंने उसको मुख्तसर तौर पर अपनी किताब अल इस्लाम में बयान कर दिया है।
उसकी इल्मी तफसील अपनी किताब मीज़ान में कर दी है, ये दलायल के साथ वाज़े हो गई है। तालिबान को इससे क्यों इख्तलाफ है, किसी और को क्यों इख्तलाफ है, इसके लिए जवाब उनसे तलब कीजिए। मैंने तो अपनी बात दलील से बयान कर दी है और मैंने कभी यह दावा नहीं किया कि मैं पैगंबर हूँ। मैं दलील के साथ अपनी तहकीक बयान कर रहा हूँ, आपको मेरी बात समझ में आ जाए उसको कबूल कर लीजिए, आपको तालिबान की बात समझ में आ जाए तो आज राह करम तशरीफ ले जाइए, आपका हक है फैसला करना। ख्वातीन आज़ाद, हमारे पास वक्त अब ख़त्म हो चुका है, ये मैं आखिरी सवाल है जो कर रहा हूँ। सवाल ये है कि गांधी साहब, या अल्लाह मदद या नबी मदद या अली मदद में क्या फ़र्क है और क्या ये शर्क है? मदद सिर्फ अल्लाह से मांगनी चाहिए और बस, इसके सिवा किसी से। आप सूरह फातिहा में रोज़ ये तालीम पाते हैं कि इया कनाबुदु व इया कनस्तईन, परवरदिगार हम तेरी ही बंदगी करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। तो मुझे ताज्जुब होता है कि लोग रोज़ ये आयत पढ़ने के बाद इस तरह का सवाल कैसे करते हैं। मदद सिर्फ अल्लाह ही से मांगी जाती है। नमाज में खुशू कैसे हासिल किया जाए, आंखें बंद करके नमाज पढ़ना क्या ठीक है? आंखें बंद करके पढ़ें, जिस तरह चाहे पढ़ें, इसमें कोई रुकावट नहीं है। आप नमाज बस अल्लाह के लिए पढ़ें और कोशिश करें कि ज़्यादा तवज्जो के साथ अल्लाह ताला के हुजूर में हाज़िरी हो। इसके लिए ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि नमाज की अहमियत समझी जाए। तो अगर कभी आपको मौका मिले तो मैंने अपनी किताब मीज़ान में नमाज क्या चीज़ है इसके ऊपर एक पूरा बाब लिखा है और उसमें 9 चीज़ें बयान की हैं कि नमाज की क्या अहमियत है हमारे दीन में। ये खुदा से मुकालमा है, ये परवरदिगार के हुजूर में हाज़िरी है, ये उसकी अज़मत का एतराफ़ है, ये उसके हुजूर में मुनाजात है, ये अपनी आजजी का एतराफ़ और अपने आप को गोया उसके पाँव में डाल देना है। इसके इस एहसास को समझकर नमाज पढ़िए, इंशाल्लाह उसमें तवज्जो भी होगी और अगर कभी तवज्जो बढ़ रही हो तो आप जो पढ़ रहे होते हैं उसको ज़रा बुलंद आवाज़ से पढ़ना शुरू कर दीजिए, उम्मीद है ठीक हो जाएगा। आजकल अल्ट्रासाउंड के ज़रिए से और प्रेगनेंसी टेस्ट के ज़रिए से पता चल जाता है कि खातून प्रेग्नेंट हैं कि नहीं। अगर ये वाज़े हो जाए कि वो प्रेग्नेंट नहीं है तो फिर क्या तलाक के बाद इद्दत गुजारना ज़रूरी है? अगर ये बिल्कुल यकीनी तौर पर मालूम हो जाए कि कोई बच्चे का इम्कान नहीं है तो फिर कोई इद्दत नहीं होती। इसी वजह से जैसे ही कोई हामिला औरत को वज़े अमल हो जाता है, वो 2 दिन बाद हो जाए तो इद्दत ख़त्म हो जाती है। इद्दत सिर्फ इसलिए रखी गई है कि बच्चे के मामले में वाज़े हो जाए, और कोई वजह नहीं है उसकी। तो अगर कोई ऐसा तरीका सामने आ गया है, उस ज़माने में तो इसके सिवा कोई तरीका नहीं था कि एहतियात के तौर पर कम से कम 3 अय्याम गुजारे जाएँ। तो अब अगर कोई साइंसी तरीका ऐसा ईजाद हो गया, लेकिन उसको बिल्कुल हतमी होना चाहिए। यानी ये बात तो ज़ाहिर है कि माहिरीन ही बता सकते हैं, हतमी तौर पर कोई शुबा बाकी नहीं रहा, बस इद्दत ख़त्म हो जाएगी उसके बाद। हमारे अक्सर इस्लामी ममालिक के हालात बहुत ही ख़राब हैं, तो इनका ज़िम्मेदार क्या लोग हैं, आलिम हैं या हुकूमतें हैं? ये जो कौमों के ऊपर ज़वाल आता है, इसमें सब ज़िम्मेदार होते हैं। इसमें उलमा भी अपना किरदार अदा करते हैं, दानश्वर भी करते हैं, सियासतदान भी करते हैं। तो इस वजह से बजाय इसके कि किसी एक पर ज़िम्मेदारी डाली जाए, हम सबको ये समझना चाहिए कि हमने अपने आप को इस पस्ती का शिकार किया है, तो इसमें हमारी गलतियों को दखल है। और मैंने इसके ऊपर कल की निशस्त में गुफ्तगू भी की है कि ये इल्म और अखलाक है जो फ़ैसला करता है कि कोई कौम अरूज पर रहेगी या जवाल में होगी। इल्म और अखलाक को अपना मकसद बनाइए। पिछले 200 साल से हमने जंगो जदाल को अपना तरीका बना रखा है। जंगो जदाल से कभी कौमें अरूज नहीं पाती, वो इल्म और अखलाक में बरतर होती हैं, तब अल्लाह उनके लिए फ़ैसला करता है। तो इस वजह से इल्म और अखलाक के मामलात में हम में से हर शख्स हसास हो, हम सब इल्म हासिल करें। जो सलाहियत अल्लाह ताला ने हमको दी है, उसके लिहाज से जिस शोबा ज़िंदगी में भी हम आगे बढ़ सकते हैं, वो अपने आप को इल्म के लिहाज से आगे बढ़ाएं। एक एक फ़र्द अपने आप को जहालत से निकाले और लोगों को भी इल्म दे, खुद भी इल्म हासिल करे और अपने अखलाकी वजूद को पाकीज़ा बनाइए। ख़ास तौर पर इज्तमाही अखलाक, वादे पूरे कीजिए, दूसरे इंसानों का हक कभी नहीं मारिए, किसी की जान माल आबरू के ख़िलाफ़ ज़्यादती कभी नहीं कीजिए, कभी सोचिए भी नहीं कि आपने किसी को मिलावट करके कोई चीज़ देनी है, कम तोल के देनी है, कोई वादा करके पूरा नहीं करना। तो अपने आप को इल्म और अखलाक के लिहाज से बेहतर कीजिए, उसके बाद अल्लाह ताला वो आलिम भी पैदा कर देगा, वो दानश्वर भी पैदा कर देगा, वो सियासतदान भी पैदा कर देगा कि जो फिर किसी कौम को अरूज तक ले जाते हैं। लेकिन हमारा हाल ये है कि हम चाहते हैं कि हमारा हुक्मरान तो या अबू बकर होने चाहिए या उमर होने चाहिए।
और हम सबको अबू जहरी रहना चाहिए। तो माफ़ कीजिएगा, ऐसे नहीं होता। हमें अपनी पहले इस्लाह करनी चाहिए। जब हम इल्म और अखलाक के लिहाज से बर्तरी के मुकाम पर पहुंच जाएंगे कौमी हैसियत से, तो इसके नतीजे में हमारे हुक्मरान भी अच्छे हो जाएंगे, बाकी लोग भी अच्छे हो जाएंगे। दुनिया में बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जैसे अलास्का, आइसलैंड, रशिया वगैरह, जहाँ पे 21-22-23 घंटे की डे लाइट होती है, तो ऐसे ममालिक में रोज़े या रमज़ान में क्या किया जाए? इसमें एक तरीका तो वो है जो अल्लाह ताला ने ख़ुद बयान फरमा दिया है कि अगर रोज़ा रखना मुश्किल हो जाए, उसका कोई भी सबब हो सकता है, बीमारी की वजह से हो गया, सफ़र की वजह से हो गया, किसी ऐसे इलाके में रहने की वजह से हो गया कि जहाँ बहुत तवील हो गया रोज़ा, तो कोई भी मुश्किल पैदा हो जाए तो आप दूसरे दिनों में रमज़ान को शिफ्ट कर लें। ये बात तो ख़ुद कुरान ने बयान कर दी है और ये बता दिया है, और गालिबन इसी चीज़ को सामने रख कर बताया है। कुरान के अल्फाज ये है कि ऐसी कोई मुश्किल आ जाए तो फ़ैद्दतुन मिन अय्यामिन उखर, फिर आप दूसरे दिनों में उसको शिफ्ट कर लीजिए। ये फ़ैसला हर फर्द भी कर सकता है और कम्यूनिटी की सतह पर भी आप कर सकते हैं इस तरह के मुल्कों में। दूसरा तरीका बाज़ अहले इल्म ने इख्तियार किया है, उसके बारे में मैं ये नहीं कहता कि वो बिल्कुल गलत है, अगरचे मेरे नज़दीक तो पहला तरीका जो ख़ुद खुदा ने तजवीज़ कर दिया है उसी पर रहना चाहिए। वो ये है कि वो ये कहते हैं कि करीब के इलाके में, या फिर ये है कि एक अंदाजे या औसत की बुनियाद पर हम रोज़े का वक्त तय कर लेंगे, तो इस तरीके पर भी कोई एतराज़ नहीं होता। ये वही चीज़ है जो मैंने अभी आपको नेल पॉलिश के बारे में बताई थी कि जब कोई नया मसला पेश आए जिसमें खुदा और खुदा के रसूल की हिदायत मौजूद ना हो, उसमें फिर किन उसूलों पर इज्तिहाद किया जाता है, यानी लोगों के लिए आसानी पैदा की जाती है, असल मकसद को सामने रख कर राय दी जाती है और कोशिश की जाती है कि जो रूह है किसी चीज़ की वो बाकी रहे हर हाल में। तो ये सामने रख के मेरे नज़दीक ज़्यादा बेहतर तरीका वही है जो कुरान ने तजवीज़ कर दिया है कि आप दूसरे दिनों में शिफ्ट कर लें। बहुत सारी आजकल जो मुसलमानों के यहाँ शादियाँ हो रही हैं, ये बड़े ही अन इस्लामिक तरीके से होती हैं, क्या ऐसी शादियाँ हम अटेंड कर सकते हैं? अन इस्लामिक तरीके से होती हैं, इसकी कोई वजाहत अगर हो जाती तो मैं राय दे सकता अपनी। जी देखिए, मैंने अभी आपसे गुजारिश की कि जितनी भी चीज़ें फ़नून लतीफ़ा की नौइयत की हैं, उनमें अगर कोई गैर अखलाकी चीज़ पाई जाती है या कोई शिर्क पाया जाता है, तो आप उसको मज़हब के मसले की हैसियत से लोगों को बताएंगे। बाकी चीज़ों के बारे में हर कौम की कुछ रवायात होती हैं, अरब भी रक्स करते हैं और बहुत सी कौमों के हम भी इस तरह की रवायात मौजूद हैं। ये देख लीजिए, कोई वल्गैरिटी नहीं होनी चाहिए, गैर अखलाकी चीज़ नहीं होनी चाहिए। बस इस्लाम का कंसर्न तमाम तकरीबात में, हर चीज़ में, जब आप दूसरों के यहाँ जाएँ, लोगों को बुलाएँ, दो ही चीज़ों से है, शिर्क नहीं होगा किसी हाल में, कोई गैर अखलाकी चीज़ नहीं होगी, बस। जी ये आखिरी सवाल है क्योंकि हमारे पास वक्त ख़त्म हो रहा है। तौबा के कानून को ज़रा बयान कर दीजिए, और गुनाह कबीरा और गुनाह सगीरा में क्या फ़र्क? कुरान मजीद ये कहता है कि गुनाह कबीरा और गुनाह सगीरा का फ़र्क मैं पहले वाज़े कर देता हूँ। देखिए, बात यह है कि दो तरह के जराइम होते हैं। एक वो चीज़ें हैं कि जिनको बराए रास्त जुर्म की हैसियत हासिल है, जैसे बदकारी है, जैसे शिर्क है, जैसे कत्ल है, ये सब कबीरा गुनाह है जितने भी हैं, जिनको खुदा ने बयान कर दिया है। इसके बाद कुछ वो चीज़ें होती हैं जिनमें उस जुर्म तक जाने को रोका जाता है, यानी ऐसी चीज़ें कही जाती हैं कि आप उस तरफ ना बढ़ें, उन हिदायात की खिलाफ वर्जी करना ये सगीरा बना देता है गुनाह को। मसलन ये कहा गया है ना कि एक मर्द और औरत अलहदगी में ना बैठें, ये क्यों कहा गया है? इसलिए कि कहीं नौबत बदकारी पे ना पहुंच जाए। तो अब एक आदमी ने अगर बदकारी का इरतकाब किया है तो कबीरा गुनाह का इरतकाब किया है, लेकिन अकेले में बैठा है तो सगीरा गुनाह का इरतकाब किया है। और रसूलुल्लाह ने इसके बारे में जो फरमाया वो ये है कि जब एक शख्स ने ये जो उसको कहा गया था कि एहतियात करो, उसने सारी एहतियातों की खिलाफवर्जी की और आखिर में जाके खुदा के खौफ से खड़ा हो गया और उसने कहा कि मैं नहीं करूँगा गुनाह, तो अल्लाह इस खिलाफवर्जी पर भी माफ़ फरमा देगा। और अगर ये सारी खिलाफवर्जी करके आखिर में वो काम भी कर दिया तो फिर पीछे से भी पकड़ लेगा। तो ये फ़र्क है सगीरा और कबीरा गुनाह में। तौबा का कानून ये है कि बड़े से बड़े गुनाह का इर्तकाब भी कर लिया है तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में ये कहते हैं कि अगर फौरन मेरी तरफ आ जाओगे तो मैंने अपने ऊपर लाजिम कर लिया है कि माफ़ कर दूँ, तो फौरन आना चाहिए। बहुत शुक्रिया।
I just want to take a couple of minutes of your time to update you on Al-Mawrid United States organization. We are a country chapter of Al-Mawrid Global. We came into existence last year. And earlier this year, we were awarded the 501c3 tax-exempt organization under the IRS rule. Since Al-Mawrid US is a country chapter, our job is to aid Al-Mawrid Global in their projects. Specifically, what is on our goals for this year and in the near term is to facilitate the translation of Al-Mawrid videos and Urdu books into the English language for the American audience. Including children's books, actually. Al-Mawrid has a number of children's books for their education of Islam, and we are embarking on that project as well to translate those and make those available in the English language. Another important project that we're starting on is to make a weekend school available online that teaches children Islam according to the interpretation of Al-Mawrid Institute. Similar to what you've heard today. But obviously, that will be targeted toward children, so it will be taught in a different manner, suitable for children. As well as to make all of the Al-Mawrid books available easily within the United States. That is something which is in process. We expect to have those books available in about 6 to 8 weeks, and we plan to make it available on Amazon.com. And lastly, to facilitate more trips by Al-Mawrid scholars, such as the ones you're experiencing right now. There's a number of other scholars within the Al-Mawrid Institute, and we want to be able to bring them and make them of service to our local organizations here. So I want to refer you to something that you received when you walked in here. This is a little brochure we put together that summarizes our how to contact us if you have questions. Similar, I'm sure many of the questions that you submitted were not answered. There's a facility available to get those questions answered by going to Al-Mawrid's website that is listed on this page, as well as to the JavedAmlamdeep.com website. So please make a use of that and go through these. A lot of the questions that you may have may already have answers available in the form of videos and documents. And also in this little brochure on the last page, there's a page called Become Friend of Al-Mawrid United States. We're trying to expand the circle of friends within the U.S. So that we can benefit from your, any skills that you may have available, whether they're in terms of teaching or maybe in terms of providing us with, technology skills and so on, as well as financial contributions. Because organizing such events, right now we have a tour of about 11 cities, and obviously it requires a lot of hard work and effort, but also monetary help. So there's options here. If you could check off which way you would like to contribute if you were so inclined. Again, I want to emphasize this event is to ask questions of Javed Saab and Shada Saab. This is not a fundraiser. We're not asking anybody to get that message, but at the same time, many people come to us asking how we can support. We want to make sure that this opportunity, we give them an opportunity right now that they can come forward and do that. Also, I think our team has an option in terms of making about 200 hours of audio content available. Anybody who's interested for a nominal contribution, and as you step out of the door on the same registration table, we have volunteers available, especially from our Al-Mawrid US team, Farhan Sayed and Sohail Tahir are standing right here. Please talk to them, ask them questions, as well as they have arranged for the copies of Al-Mawrid books with personalizing your name with autographed copies for similar contributions. So please talk to them and
receive that something would be interesting. I think they also offer, they've also arranged in such cases to speed up the shipping of that. So if you have any questions, please talk to any of us who are wearing this kind of a badge here. We'll be happy to answer any questions. I want to thank our special guests, of course, Javed Saab, as well as Shahzad Saab and Amir Saab. I also want to thank everybody from our Almoria core team, many of whom are available. I already mentioned Zahran and Sohail, Azam Bhai is here, as well as other friends who have made this possible, such as Taqir Saab and Irshad Saab, and of course, we are deeply indebted to Pakistan League of USA and Ajman Chaudhary Saab, as well as volunteers such as Imran Sayyad and Sabir and so on. I apologize if I missed anybody. That's not intentional, but we want to thank everyone. And most of all, and last but not the least, we want to thank all of you for coming and investing your time in this education, because this is the way for us to better understand our deen, and we look forward to more opportunities to talk to you. Thank you very much.